call is now being recorded. Dear learners, welcome to today's session. So today it is the sixth class for the what are the technical issues. Yesterday you had not conducted the class, but if this number of students will join, then I don't think I will continue the class further, because you have only 1, 2, 3, 4 students is there. So there is, I think there is no required to have any class anyway, because you had a plan for that. So today our number is very less. I don't know what is the reason. So anyway, whatever the things is there, we are going to start our class. I don't want to take much time. So I welcome to our counselor, Dr. Sahadev Swain. Yesterday was, there is a network problem or something like that. No doubt there was a student, but I announced that today same time class will again conduct, but I don't know. Student is not joining. Anyway, because sir has already come, so we continue our class. So I welcome you, sir, for today's session. So go ahead with the session, sir. Am I audible, sir? Hello. Ha, sir, continue, sir. Okay, sir. Thank you, sir. So in the last class, we have discussed about the religious pluralism in India. And Hinduism was in our discussion, because Hindus in India have the vast majority population. And due to the significance of the Hindus and their impact and influence upon the Indian social life, we have discussed the first religion in India as a religious pluralism. Second, today we will discuss regarding Jainism and Buddhism, which is in the Unity 20. As you know that India is a country of unity and diversity. Various religious peoples are living in India. And we have already discussed about Hinduism. And the next religion, what we are going to discuss, that is known as Jainism, then Buddhism. Jainism and Buddhism, both these two religion was originated in Indian soil. Due to various reasons, whatever may be, due to the conflict between the Hinduism and Islam. Another one is various social inequalities factors like caste, race, creed, clan. Different social inequalities factors, which has also created the misery for the life of the Indians. In this juncture, these two important religions originated in India. First Jainism, then after Buddhism. So regarding Jainism, we will discuss systematically. What was the basic teaching? First, we will discuss what was the basic teachings of the Jainism. Jaina Dharma Mula Sikhya Kordhila. As you know that Jainism is a living religious faith in India. Jaina Dharma Bharatra Eka Jivanta Dharmika Vishwas Kaile Aptutra Havanahi. Though the followers of this religion are found all over the country, but basically they are concentrated mainly in the western India, like Karnataka, Maharashtra, Gujarat, Uttar Pradesh, and Madhya Pradesh.
And according to the view of historians, Jainism originated in India due to the effort of the Gana Sangha. And Brahminic dominance in Indian society, dominance of caste orders, which was the supportive factor for the growth and for the origin and growth of Jainism in Indian society. That's why the founder of Jainism, as you know that, Mahavir Jain, he was the founder of Jainism. Jainism, as per the records of the history, originated within the 599 to 527 BC. Prophet, great prophet of Jainism, Mahavir, who was the last in the great succession to give Jainism the latest form as the older contemporary of to Buddha. As per the beliefs of Jainism, there are 24 great circles of time. 24 great circle of time believed in by Jain, and in each circle, one great prophet comes to the world. Jaino manankara dharana amusare. Sara jivana chakra vitre, samaya chakra vitre ku semane 24ta mahachakra re vibhajita karchanti. Semane bhavanti prithivira samaya chakra jo guruchi se prati mahachakra re jane jane prophets prithivi ku asanti. धार्मिक प्रचार प्रसार पाई समाज रे लोकमानंकर पुनरुद्धार पाई हाउ टू रिकवर द पीपल्स फ्रॉम द सफरिंग मिजरी एंड डेवलपमेंट ऑफ देयर सोशल लाइफ इन ए प्रोग्रेसिव वे सो दैट्स व्हाई लाइकवाइज से माने कहउचंदी जैन धर्मर विश्वास अनुसार जे महावीर is remembered as the last of the 24 great teachers jo manku se mane jaina dharma ra jo mane prophet achandi va teachers va preachers achandi se man tangar na deichandi tirthankars so mahavir was the last preachers of or tirthankars of the jaina religion mahavir if we analyze the life of the Mahavir, then Mahavir was a prince. He abandoned a comfortable, pleasurable life and became a ascetic when he was about 30 years old. Mahavira Jaina Prakutare Prithivire Avatar Naitala jo last 24 Tirthankar Hisabare. से वास्तव रे से जने राजा थिले तांकर जो राजकीय जीवन को से परित्याग करी 30 वर्ष वयस रे तपस्वी भाव रे घुरी बुलथिले एसेटिक लाइफ वंडरिंग एसेटिक लाइफ व्हेन ही वाज 30 इयर्स ऑफ ओल्ड हिज फादर वाज अ रूलिंग क्षत्रिय एंड चीफ ऑफ नाटक क्लान महावीर ग्रीव ऑफ एज अ बॉय एज अ यूथ loving and dutiful to his parents and in his heart is the vow that he had taken no to become a savior of the world tenu prithvi ra udhar pai se sabu bele tanko antar bhitare gote jagran srushti hotla jyoti pai tankara pitankara dehanta pare se grohatyag kari
After the death of his parent, he renounced the world. He retired into the forest. Therefore, for 12 years, he practiced great austerities, straining to realize himself, to realize the nothingness of all things but the self. In the 13th year, illumination came upon him, and the light of the self shone forth upon him, and the knowledge of the supreme became his own. तेणु से 12 वर्ष बयस पर्यंत अत्यंत कठोर तपस्या करथिले, जीवन जापन करथिले, आत्मा को छाड़ी केमिति सांसारिक वस्तु को व्यर्थता भाव रे सांसारिक वस्तु ठारु दूरे जाई थिले। 13 वर्ष बयस रे तांकर ज्ञान प्राप्ति होइतला, ऐश्वरिक ज्ञान प्राप्ति जहाँ को से कहथिले अविद्या। शेषरे स्पेंड द रेस्ट ऑफ हिज लाइफ टीचिंग हिज फिलोसॉफी इन द गैंगेटिक किंगडम्स व्हिच वेयर द साइट ऑफ बुद्धज स्पिरिचुअल कैरियर आल्सो। महावीर जैन शेषरे गंगा उपत्यकार राजधानी को कार्यक्षेत्र भाव बाछी जोठार से शेष पर्यंत प्रचार प्रसार को बजाय रखी। एंड महावीर टीचिंग्स रे मेनली महावीर एडेड सर्टन फीचर्स टू एन अर्लियर सेट ऑफ बिलीव एमंग द निर्ग्रंथज रादर देन क्रिएटिंग ए न्यू बॉडी ऑफ टीचिंग। जैन धर्म जो मूल आस्था व विश्वास थिला ताकु बजाय रखा को जाई महावीर नूतन कथा शिक्षा देवा परिवर्ते पूर्व रही विश्वास केतक नुआ नुआ बिलीफ्स बा आइडियोलॉजी को जोड़ी शिक्षा प्रदान कर जैन धर्म मानक जैन धर्मावलम्ब मानक मत रे ए विश्व कौन सी देवतांक द्वारा सृष्टि परिचालना करा जाऊ नाही बा ध्वंस करा जाऊ नाही, मात्र से मानती जे सृष्टिर नियम द्वारा संसार चलुछि। द वर्ल्ड फॉर द जैन इज नॉट क्रिएटेड मेंटेन और डिस्ट्रॉयड by any personal deity, but function only according to universal law. Jaina manakar vishwas hochi konosi byakti ba konosi shakti vishwa ko parichalana karu nahi ki vishwa ko srushti karu nahi ki eha ko dhwansa bhi kara jau nahi, eha kebala sansar ra niyam anusare, which is the principle of universal law, accordingly the world is continuing. That was the strong belief of Jainism and the founder of Jainism, Mahavir. What was the central doctrine, Mula Mantra, Kendriya Mantra va Mula Mantra va Mula Siddhanta, Jaina Dharma ra kon thila? Jaina Dharma ra Dharmavilamba manaku you know that दुई भाग रे विभक्त कराइतला, गोटे गोष्ठी होचेंदि दिगंबर आ गोटे गोष्ठी होचेंदि सितंबर। दिगंबर आ सितंबर मानक भितरे जस्ट देयर वाज वेरियस अपोजिशन अमंग दीज टू कम्युनिटीज बट सेक्ट्स ऑफ जैनिज्म। जैनिज्म आ दिगंबर स्वतंबर आ दिगंबर केवल धार्मिक केतक सिद्धांत विश्वास करने सहित अन्य अनेक इश्यू पर द्वंद्व रही दीटा गोष्ठी भितर पड़ू नाला उभय भितर। जैन धर्म जो
मूल सिद्धांत थिला ताकु भित्ति करी दुई गोष्ठी भितरे प्रथम गोष्ठी हिसाब रे अभ्युदय घटीथिला दिगंबरंकर दिगंबरंकर मत व आइडियोलॉजी को चैलेंज करी जो सेक्शन टा क्रिएट हला दैट वाज नोन एज स्तंभ Both the sections have a central doctrine, which was known as Jainism is one phrase that man by injuring no living creature reaches the nirvana, which is eternal peace. Tankara semane kouthile je konosi jivanta pashu pakhi को बाधा दे से मानको कोनोसी प्रकार क्षति करी कोनोसी लोक निर्वाण बा प्रकृत शांति मोक्ष पाई परिवो नाही दैट इज द फ्रेज दैट सीम्स टू कैरी विथ द होल थॉट ऑफ जैनस जैन मानकर एंटायर जते आइडियोलॉजी थला बेसिकली दैट वाज बेस्ड अपॉन दैट जीवे दया जहा को आउची जीवे दया अहिंसा जीवे दया जीवे दया थिला जैन धर्म परम विश्वास जो से कहते पीस बिटवीन मैन एंड मैन पीस बिटवीन मैन एंड एनिमल पीस एव्रीवेयर एंड इन ऑल थिंग्स ए परफेक्ट ब्रदरहुड ऑफ ऑल दैट लिव्स इन लाइफ तेणु शांति मनीष मनीष भीतर रही मनीष जीव भीतर रही एंड दैट इज द पीस विल बी डेवलप विथ एन यूनिवर्सल ब्रदरहुडनेस द सेंट्रल डॉक्ट्रिन टू जैनिज्म इज दैट ऑल ऑफ नेचर इज अलाइव एवरीथिंग फ्रॉम रॉक्स टू द मिनिट इनसेक्ट हैव सम फॉर्म ऑफ ए सोल कॉल्ड जीव जैन मानकर मूल मत थिला जे जहाँ वस्तु आम देखुचे जहाँ पदार्थ देखुचे सबुथरे गोटे छोट इनसेक्ट थारू मिनिट्स इनसेक्ट थारू आरंभ कर बड़ जेकोसी वस्तु व जीव भितर समस्त भितर सोल अच्छी जहाँ को से माने कहते जीव And the soul has been, have always been in existence in an eternal cosmic pool of soul. We are not created by any divine force. Like the Atma, all jivas are eternal, but not in contrast to Upanishadic Hindu thought. There is no infinite cosmic atma. However, the Jains accept both karma and punarjanma, reincarnation, that determine the new embedment of being in accordance with the earlier dates. So, amar jemti Upanishad Hindu manakar Veda Upanishad re bhavana roichi. Pratyek jivara mukhya pai hele setara. कर्म अनुसार मुख्य प्राप्ति कर पुनर्जन्म जो रिबार्थ अच्छी हिंदू मानकर तांकर मध्य से टाइप रो भावना थिला जे जे जमती कर्म करिवो सेई अनुसार एज पर द अर्लियर डीड्स यू विल गेट योर रिबार्थ आम कर्म बा रिबार्थ पुनर्जन्म को से माने मध्य किछि मात्रा रे ग्रहण करथिले तेनु सेति पई तांकर जो सेंट्रल डॉक्ट्रिन थिला हिंदू मानकर मुख्य सेंट्रल डॉक्ट्रिन एज इम्पोर्टेंट एज द कन्सेप्ट ऑफ जीव इज दैट ऑफ नॉन वायलेंस बा अहिंसा सबुठ मुख्य थिला अहिंसा बा नॉन वायलेंस अकॉर्डिंग टू महावीर प्योर अनचेंजिंग इटर्नल लॉ ऑल थिंग्स ब्रीदिंग ऑल थिंग्स लिविंग ऑल थिंग्स एग्जिस्टिंग ऑल बीइंग्स व्हाटएवर शुड नॉट बी स्लेन
should not be slain or treated with violence or insulted or tortured or driven away. Mahavir nije kahichanti tankar jo prachar re je amar jo jaha nishwas praswas ame nauche pratyekre जीवन में निश्वास प्रश्वास रही तेणु क्या मारिदे उचित नु हिंसात्मक व्यवहार करवा उचित नु क्या अपमान करवा उचित नु क्या क्रुएल नेचर हवा दरकार नहीं क्रूर व्यवहार करवा उचित नुहे कारण मुख्यपाय आत्मशुद्धि कठोर तपस्या हूँ एकमात्र रास्ता यहाद्वारा काम क्रोध मद लोभ और सांसारिक संबंध प्रति विरक्ति आसी था तेबे व्हाट हैपन ना आमर जो अस्तित्व अच्छी से अस्तित्व आमको परम पितांक सहित मिलाई था यदि आम यही सब काम करवा हिंसा त्याग करवा कहा को मारिबा नहीं कहा प्रति अपमान करवा नहीं निष्ठुर व्यवहार करवा नहीं काम क्रोध मद लोभ सांसारिक बंधन प्रति एत आसक्त हवा ना ताहले आमर परम पितांक सहित मिलन हवा मुख्य हम सालवेशन सो दैट वाज आउ पुनर्जन्म समाप्ति घटव रिबर्थ कैन नॉट बी हैपन जो माने खराब काम कर लाइफ सर्कल रे जन्म पर जन्म आसुची जो माने से आमे कहचे भगवान को आमर जो हिंदू मानक पुरुषार्थ अच्छी धर्म अर्थ काम मुख्य तेणु मुख्य हूँ लाटेस्ट ऑप्शन ऑब्जेक्टिव्स ऑफ लाइफ ऑफ द हिंदू से जैन मान से तेनाली मुख्य पाय कहले कम को समाप्त करा गुड़ाक खराब कम को त्याग करा पड़ो भल कम तो आक्सेप्ट दैट वाज द आइडियोलॉजी व्यूज ऑफ द महावीर सर दिगंबर और स्वतंबर भीतर डिफरेंस कौन थिला हेलो तरे जो दिगंबर और स्वतंबर भीतर डिफरेंस कौन थिला सर वो कौन दिगंबर माने जो विश्वास करु थिले ताको अपोज करु थिले स्वतंबर माने सेटा अगर मु कहि भी तंगर जो रिलीजियस आइडियोलॉजी भीतर दी जन का भीतर सेक्शन के कारण दिगंबर जो कथा कहथिले ताको गोटे होची धार्मिक विश्वास अंध भाव से जो ग्रहण करुले बास्तवता को ग्रहण करोध कले आ गोटे हूँ कहते महिला मैंने सालवेशन पाई महिला मैंने तपस्वी सेतांबर मान विरोध कले सेतांबर मान कह उभय पुरुष और महिला समस्त भितर जीवात्मा अच्छी समस्ते धार्मिक विश्वास को लेकर मुख्य प्राप्ति पे काम कर पारे यहीटा को अपोज कर दीटा इश्यू को अपोज कर सीतांबर सेक्ट बा संप्रदायर अभिवृद्धि घटी दिगंबर मत को अपोज कर पढ़ी जो स्वतंबर मान भी बेस कथा टकिंग भी करती मान ये का सांगाई मत लगे जैन धर्म भी नवा बहुत कष्ट बोधे मे भी कहीं कथा भी क्या हमारी स्वतंबर ठारु दिगंबर मान फंडामेंटलिस्टिक इन नेचर मौलवादी जो दिगंबर मेन दीटा इश्यू को नहीं जो मतवाद घटला प्रथम इश्यू हूँ दिगंबर मान कहले जो उल्लग्न हम जो दिगंबर सेक्शन रोच लंगला बुलवे जो मैंने तपस्वी जो मैंने प्रिचर्स सेक्शन रो मैंने गुरु से मैंने लंगला जीवन जापन करते उलग्न पूरा उलग्न रोते यहीटा को सेतांबर मान विरोध कले आ गोटे हूँ महिला मान अंश ग्रहण कर पारे जो रिलीजियस एक्टिविटीज जो गुडाक कहली तुमको तपस्वी हो पारे सात्विक जीवन जो गुडाक सालवेशन से महिला मान पार्टिसिपेट कर पारे डिफरेंट सैक्रेड क्यारेक्टर्स अफ द जैनज सो से दीटा इश्यू को नहीं गोटे स्वतंबर मान कहले उलग्न हवा दरकार ना धर्म प्रचार प्रसार पर कौन उलग्न हवा दरकार ना
जड़े बेश पोशाक पिंधिकी से धार्मिक रीतिनीति को संपादन कर उभय महिला और पुरुष भीतर जीवात्मा अच्छी तेणु उभय ही धार्मिक रीतिनीति अंशग्रहण कर मुख्य प्राप्ति काम करेंगे। ये दीटा इश्यू को नहीं श्वेतांबर मान दिगंबर मान को विरोध करी गोटे नुआ संप्रदाय गढ़ी उठला व्हिच वाज द सेकंड सेक्शन ऑफ द जैनिज्म। नाउ यू आर क्लियर? ओके यस सर। देन वी विल प्रोसीड टुवर्ड्स द ग्रोथ एंड द डेवलपमेंट ऑफ जैनिज्म। जैनिज्म रो विकास केमिति घटिला as you know that I have already told you Jainism spread over to various parts of India. Initially the followers of Jainism lived mainly in the ancient kingdom Vidaha, Magadha and that is known as Oga. Ancient time re jo देश सब थिला किंगडम थिला राजा मानकर राजू थिला तो जानी छ इतिहास रे मगध सम्राट तो विषय रे सेमदे विदेह गोटे राज्य थिला सेमदे अगावेल गोटे राज्य थिला इन ईस्ट इंडिया सेमदे वेस्ट वर्ड रे से माने आसुतिले काशी जोटा आमे मॉडर्न वाराणसी कहचे कोसल ए दीटा परवर्ती मुहूर्त रे वेस्ट वर्ड को से माने गति करले। The influence of Jainism also spread to Dasapura, जहाँ को हमें कहुचे मंदसौर एंड उज्जैनी वर्तमान कहुचे मध्य प्रदेश रे जो उज्जैनी अच्छे सत्तवाले से इटा गोटे ना थिला तर दसपुरा। इट ऑल्सो स्प्रेड ओवर टू नेपाल इन सम पार्टस ऑफ साउथ इंडिया इन द सेकेंड सेंचुरी बीसी द किंग ऑफ कलिंग जहाँ को आम बर्तमान मॉडर्न ओडिशा बोली कहे किंग ऑफ कलिंग प्रोफेस्ड जैनिज्म द्वितीय ख्रीष्टपूर्व द्वितीय बेलकू बर्तमान जोटा ओडिशा से कलिंग थिला कलिंगर राजा माने मध्य जैनिज्म को किसी मात्र ग्रहण करथिले। ही ऑल्सो एस्कवेटेड जेन केव्स एंड सेट अप जेन इमेजेस एंड मेमोरियल्स टू मंक्स तेणु से कलिंगर राजा मान जैन गुंफा महावीर जैन मूर्ति किसी मात्र विभिन्न पहाड़े आंकी थवर आजिका दिन में देखा जाए। सो जैन धर्म सबुठ बड़ संप्रसारण होता कलिंगरे जेतेबले सम्राट अशोकंकर नाती जैनिज्म गॉट ग्रेट पैट्रोनेज फ्रॉम किंग सांप्रति द ग्रैंडसन ऑफ ग्रेट अशोक। अशोकंकर नाती होचे सम्राट सांप्रति तांकर समय रे आम राज्य रे जैनिज्म रो बहुत प्रचार प्रसार हेतला जो ग्रेजुअली जैनिज्म स्प्रेड ओवर टू साउथ इंडिया एंड तमिल साहित्य रे इन तमिल लिटरेसी क्लासिक सच एज मणि मकलाई एंड किला पल्लीकरम मणि मकलाई एंड किला परिकरम दीटा तंकर लिटरेचर बा साहित्य अच्छी जो थे रचना कराई क्लियरली व्हाट वाज द इन्फ्लुएंस और इंपैक्ट ऑफ जैनिज्म इन साउथ इंडिया फ्रॉम द फिफ्थ टू द ट्वेल्थ सेंचुरी द गंगा कदम्ब कावलुक्य राष्ट्रकूट डिनास्टीज ऑफ साउथ इंडिया अकॉर्डेड रॉयल पैट्रियनेज टू जैनिज्म एंड फैसिलिटेटेड द स्प्रेड ऑफ जैनिज्म। तेनो जैनिज्म रो व्यापक प्रचार प्रसार साउथ इंडिया रे ख्रीष्टाब्द तुमर फिफ्थ सेंचुरी जो कहली फिफ्थ सेंचुरी रु
स्प्रेड कला 12th सेंचुरी पर्यंत गंगा कदम्बा कावलुक्य राष्ट्रकूट ए जो सब डिनास्टी थिला किंगडम थिला साउथ इंडिया रे राजा मानकर राजत्व थिला ए जो राज्य गुडाक रे सेठी यही समय पीरियड भितरे 5th to 12th सेंचुरी जैनिज्म बहुत प्रचार प्रसार घटी ड्यूरिंग गुप्त पीरियड अल्सो जैन धर्म प्रचार प्रसार घटी सेंट्रल एंड वेस्टर्न इंडिया रे परे परे सेंट्रल एंड वेस्टर्न इंडिया रे सप्तम शताब्दी ठार आरंभ करी जो राजा माने थिले स्वतंबर जैन संप्रदायर जो प्रचार प्रसार थिला बेसिकली गुजरात और राजस्थान रे एटा बेसी प्रचार प्रसार घटी थिला स्वतंबर मानकर जो आइडियोलॉजी थिला त गुजरात और राजस्थान रे जो राजा शासन चली थिला सेत बेले एटा बेसी प्रचार प्रसार थिला राजा माने आको ग्रहण करथिले सो व्हाट एवर मे बी 1170 ख्रीष्टाब्द रे गुजरात रे जो चालुक्य वंश राजा माने थिले सेत बेले मध्य जैनिज्म रो इम्पोर्टेंस बहु मात्रा रे लाभ करथिला एमते धीरे धीरे जैनिज्म इंडिया रे विभिन्न पार्ट रे वेस्टर्न इंडिया ईस्टर्न इंडिया सेंट्रल इंडिया साउथ इंडिया नॉर्थ इंडिया एवरी पार्ट ऑफ इंडियन सब कॉन्टिनेंट ग्रेजुअली स्प्रेड ओवर फॉर व्हिच जैनिज्म एक्सेप्टेड सम एक्सटेंड बाय द इंडियंस एज ए कंपोनेंट्स ऑफ द रिलीजियस प्लुरालिज्म नेक्स्ट आम जब देखा जैन धर्म जो दीटा सेक्शन कथा कहले से दीटा सेक्शन उत्पत्ति केमिति तुम जो पचार क्वेश्चन जो दीटा रिजन कजेस देर वाज ए डिफरेंशिएशन ऑफ ओपिनियन बिटवीन द दिगंबर विथ सितंबर एंड दीज टू इंपोर्टेंट डिफरेंसेस क्रिएटेड and the split occurred about 609 years after Mahavir. Death. Tenu Mahavir karo dehantara 609 varsha pare ek duita goshti karo abhyudaya hela jo thare tar pratham region thala there are controversies mainly on the issues of whether a monk should wear cloth or not jane jaina muni va jaina rushi cloth pindia darkar ki darkar nu ja ko setamar mane kahile darkar nu digambar mane kahile darkar second difference was that digambars believed that women cannot attain salvation mahila mane mukhya pai paribe nahi e di ta issue ko nei kiri samanak bhitare differences create ala paravarti samayare in the process of growth of Jainism over centuries the main sect of this religion have also been divided into various subsects jemte amara hindu manaka bhitare jati achi brahman kshatriya vaishya shudra jaha ku nei kiri upajatre madhya srushti hechi brahman manakar anek upajati achi vaishya manakar shudra au kshatriya manakar mu kahuthili tamu गत क्लास रे कास्ट एंड रेस इन इंडिया रे तमरो जीएस घुरे वर्णना करछेंदे 3000 मोर देन 3600 सब कास्ट सेमती जैन मानकर मध्य परवर्ती मुहूर्त रे ए दीटा जो मेजर सेक्शन थिला अंक थारो सब सेक्शन सब क्रिएट हला उप संप्रदाय सब क्रिएट हला जो थरे इन द 16th सेंचुरी स्थानकवासी ए सबसेट ऑफ सितंबर इमर्ज इन वेस्टर्न इंडिया 1670 रे स्थानकवासी नाम रे गोटे सबसेक्ट आरंभ होला सितंबर अंगरा आउ गोटे सेक्शन क्रिएट हेला एंड दिस सेक्ट रिजेक्टेड द प्रैक्टिस ऑफ इमेज वर्शिप ऑफ जिना
जिन्ना इज द नेम ऑफ महावीर जैन। महावीर जैन डाकना थिला जिना। जिना शब्द अर्थ हूँ जीतवा जय करवा। सो जिनाकर मूर्ति को पूजा करवा आइडियल वर्शिप तांकर मूर्ति की पूजा करने विरोध कले। मूर्ति पूजा को विरोध करिवारु श्वेतांबर ठार आउ गोटे सेक्शन क्रिएट होगा जहाँ कह स्थान कवासी। तेणु देन से इट इज सिग्निफिकेंट दैट ऑफ द 84 गच्छाज ऑफ द श्वेतांबर डेवलप्ड ओवर द सेंचुरीज ओनली फ्यू हैव सर्वाइव। गच्छाज माने सबसेक्स। सबसेक्स को जैन भाषा कहा गच्छाज। तेणु ये गच्छाज टू 84 माने 84 टा सबसेक्शन क्रिएट होता कि सबसेक्शन गुड़ाक कई रही ना मात्र द मोस्ट इम्पोर्टेंट ऑफ थ्री सेक्ट्स ऑफ श्वेतांबर। श्वेतांबर तीन टा गच्छा व सबसेक्ट बर्तमान कम कर जैन मान धर्म प्रचार प्रसार पाई से खस्तरा तप आंचल। खस्तरा तप एंड आंचल तेणु ये तीनोटी मात्र अच्छे आ सब गुड़ाक बिलोप पाई। सम इम्पोर्टेंट दिगंबर सबसेक्ट आर नंदी कस्ता द्राविड़ एंड सेना। दिगंबर चारिटा सबसेक्ट रही तार ना हूँ नंदी कस्ता आउ द्राविड़ आउ सेना। से टाइप जैन मान जो लिटरेचर अच्छी जहाँ को आम कौच अंगा से अंगा गुड़क साधारणत जो थे कि महावीर जो प्रीचर्स थिला जो प्रचार प्रसार थिला धर्म को जैन धर्म को भित्ति करी से गुड़ा को नहीं करी ए साहित्य को रचना कराई जैन लिटरेचर बा स्क्रिप्चर। विशेषतः दिगंबर आ श्वेतांबर माने उभय धर्म उभय सेक्शन लोक आपको बहुमात्रा मानि था जैन मान जो आगम अच्छी आगम ताको जनरली इट इज कंसिस्ट ऑफ 11 अंगा 12 उपअंगा 4 होची मूल सूत्र 6 होची चेदा सूत्र 2 होची चुलिका सूत्र 10 होची प्रकीर्णकास। दिस मेक्स द कैनन ऑफ जैन रिलीजन। जैन मानकर ये होची मुख्य लिटरेचर बा स्क्रिप्चर भितरे 45 अंगाज रही जहाँ को यही प्रकार रह तार डिविजन कराई। तापर नेक्स्ट विल गो टू रिलीजियस प्रैक्टिसेस ऑफ द जैन। जैन मानक भितरे जो धार्मिक आचार विचार थिला व्हाट वाज द रिलीजियस प्रैक्टिसेस एमंग द जैनस। जनरली द रिलीजियस प्रैक्टिसेस एमंग द जैनस आर ब्रॉडली इन्फ्लुएंस्ड बाय टू इंटरडिपेंडेंट फैक्टर्स नेमली द स्पेसिफिक जैन कन्विक्शन एंड द हिंदू सोशल मिली। ये दीटा माने इंटर रिलेटेड बा इंटर डिपेंडेंट रिलीजियस प्रैक्टिसेस जैन मानक भीतर थिला। गोटे हूँ जैन विश्वास आ गोटे हूँ हिंदू सामाजिक दृष्टिकोण रु जैन मानकर आदर्श विचार। यूजुअली जेम्स शुड बी द मेंबर्स ऑफ फोर फोल्ड कंग्रीगेशन जहाँ कहा संघ कंपोज्ड ऑफ मॉन्क्स नॉन्स लेमेन एंड ले ओमेन। एमानकर जैन मान साधारण चारोटी चतुर्मुखी संघरे विभक्त अटंती।
प्रथम तो हूँ ऋषि, द्वितीय तो हूँ साधु, तृतीय साधारण पुरुष, चतुर्थ हूँ साधारण महिला। से जो चारिटा संघ रही जैन मान भर से दे आर बिलीव इन थ्री डीप फेथ हुई इज नोन एज त्रिरत्न, जहाँ को जैन मान मुख्य जैन धर्म मुख्य भित्तिमि क्या त्रिरत्न। गोटे हूँ द राइट फेथ, ठीक विश्वास, सठीक विश्वास करने प्रत्येक काम, राइट नॉलेज, उपयुक्त ज्ञान ग्रहण करने, राइट कंडक्ट, उपयुक्त आचरण बा ठीक आचरण, आचरण व्यवहार ठीक हवा दरकार, उपयुक्त विश्वास बा ठीक विश्वास को आधार करी कार्य करवा दरकार, उपयुक्त ज्ञान को ग्रहण करवा दरकार। सब ज्ञान को ग्रहण करवा दरकार ना, जो गुटाक उपयोगी ताको ग्रहण करवा दरकार, जो गुटाक अनुपयोगी ताको त्याग करवा दरकार। दीज थ्री डीप फेथ्स आर नोन एज त्रिरत्न ऑफ जैन रिलीजन। एटा मन रखिबो, द राइट फेथ, राइट नॉलेज, राइट कंडक्ट, एंड दे बिलीव दैट द स्ट्रिक्ट आडर स्ट्रिक्ट एडहेरेंस टू त्रिरत्न विल ब्रिंग लिबरेशन फॉर बंडेज फॉर देम। एमाने विश्वास करती जदि आम सांसारिक बंधन रु मुक्ति पाइबा ताले ए तीनटा पथ को ठीक से अनुसरण करवा दरकार, त्रिरत्न को ठीक से कामे लगे दरकार, ताहले आम जा सांसारिक बंधन रु मुक्ति पाइपर। जो धार्मिक विश्वास रही भितर मूर्ति पूजा को से मात्रा ग्रहण करती, से जो फंक्शंस एंड फेस्टिवल रही दैट टू किसी मात्रा दैट इज सिमिलर विथ हिंदुइज्म प्रैक्टिसेस, जो रही पूजा पद्धति से फलमूल समर्पण करवा, लाइटनिंग करवा, दीप जलेबा, एगुड़ाक किसी रही जैन मान हिंदू मान सहित सामंजस्य रही, अहिंसा मार्ग में सब कार्य करवा, हिंदू माने मध्ये अहिंसा को विश्वास करती, नॉन वायलेंस। तेणु जैन धर्मावली लोक मानकर हिंदू धर्मावलम्बी मानक सहित सामंजस्य रही, तेणु जैन माने साधारणत जो माने जैन धर्म विश्वास अनुसार दोज हु आर लिविंग इन द हाउस होल्ड गृह रही धार्मिक रीतिनीति के कार्य करुछंती, दे ऑल्सो परफॉर्म सम ओब्लिगेटरी ड्यूटीज फॉलोइंग द एग्जांपल्स ऑफ लाइफस्टाइल ऑफ मॉन्क्स। से माने मध्य ए गृहस्थ लोक माने ए गृहस्थ लोक माने ऋषि मुनि कर जीवन यापन धारण करि परिवे जदि से माने केतक कार्य संपादन करिबा बाध्यतामूलक थिला, मन को सठिक अवस्था को आने को प्रयत्न करवा, कल्टीवेट राइट स्टेट ऑफ माइंड, सेकेंड रे रेगुलरली प्रैक्टिस मेडिटेशन नियमित ध्यान करवा बा साधना करवा, ऑब्जर्व फैक्ट्स ऑन 8 and 14 डेज ऑफ द मैन्स वॉक्सिंग एंड वार्निंग पीरियड। चंद्र जो कृष्ण आ शुक्ल पक्ष आम पालन करुचे, हिंदू मान जमी अच्छे कृष्ण पक्ष आ शुक्ल पक्ष पालन करती, से कृष्ण आ शुक्ल पक्ष र 8 and 14 दिन दिवस रे उपवास रहिबा। फोर्थ रे कन्फेस देयर फॉल्ट्स। सर 8 and 14 कोन जानि हेलांक कृष्ण पक्ष शुक्ल चंद्र आ शुक्ल पक्ष आम कहे अंधार राति के आम कहे शुक्ल पक्ष, पूर्णिमा को आम कहे ए कृष्ण पक्ष कहे अंधार, जो जी दिन मसरे जो 14 and 15 भितर आम कृष्ण पक्ष हूँ, आ 14-15 दिन हूँ कौन शुक्ल पक्ष। त
पूर्णिमा ए जो पूर्णिमा आ कृष्ण पक्ष आ शुक्ल पक्ष रे उभयर आठ दिन जते बेले पड़िबो सेते बेले उपवास रहिबा लास्ट दिन जो दिन चौदह दिवस पड़िबो से दिन उपवास रहिबा उपवास को व्रत भाव में ग्रहण करिबा ताहले आमे जाय मुनि ऋषि माने जेंति साधना करछन्ति तांको भले आमे गृह रे रहिकिने मध्य सेई बागिया साधना करी परिबा ए जो चारिटा नियम को जदि आमे फॉलो करिबा ता सहित जैन मानकर आउरी कठोर नियम थिला दैट वाज दे हैव द स्ट्रिक्ट रूल दैट नो इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग ड्रिंक मे बी टच्ड नथिंग लाइक भांग ओपियम अल्कोहल एसेट्रा इज अलाउड टू बी कंज्यूम दे फॉलो स्ट्रिक्ट वेजिटेरियनिज्म तेणु जैन मानकर आउरी कठोर नियम थिला जे सेमाने कोनोसी इंटॉक्सिकेटेड मादक द्रव्य जता भांग अफिम मद खाइबा को निषेध करथिले ता सहित तमर भेज दे वेयर वेजिटेरियन इन नेचर सेमाने नॉन वेजिटेरियन बा मांसाशी नथिले सो ऑल दीज आर द रिलीजियस प्रैक्टिसेस अमंग द जैनज देन जैनज वेज ऑफ लाइफ जैन मानकर जीवन शैली केमिन थिला जनरली जैन मानकर जीवन शैली साधारणत से माने संख्या दृष्टि कम हेले मध्य जेहेतु से माने जीवे दया एंड नॉन वायलेंस रे विश्वास करथिले जीवे दया तांकर परम धर्म थिला सेतिमाई जैन माने जीव मानको हत्या न करिया पाए से माने एग्रीकल्चरल एक्टिविटी करू नथिले कारण फल लंगल रे चासवास कले काले विभिन्न जीव जंतु मरी जीवे जमीन चाष कला बेले पोक जोक मान को मारी दिया जीव से केवल बेपार वाणिज्य कर कमर्शियल एक्टिविटीज ट्रेड एंड बिजनेस एगुड़ा जैन मान मुख्य कार्य व जीवन शैली आधार जहाँ को लेकर आजिका दिन में राजस्थान गुजरात महाराष्ट्र जी जैन लोक मैंने अच्छा किंवा इंडिया जो माने रिच लोक अच्छा मैक्सीम हो जैन धर्मावलंबी लोक भितर अच्छा जैन माने सब हूँ रिच भितर गरीब लोक कहीं ना बिकज दे फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ देयर एंसेस्ट्रल दे आर कंटिन्यूइंग द एक्टिविटीज ऑफ कमर्स एंड ट्रेडिंग व्यवसाय वाणिज्य कर गुड़ाए धन सम्पत्ति से रखिंट जहाद्वारा से मेटेरियलिस्टिक लाइफ रे सेमाने भलरे चली थांती कोनोसी दुखद जीवन तांगर दारिद्र्य को सेमाने फेस करि नथांती और सेमाने साधारणत हिंदू मानक परि आमर जो जाति रे जेमते अछि वैश्य वैश्य माने जेमते कॉमर्स आउ ट्रेडिंग करंती बणिक जाति रे लोक माने सेमते सेमाने जेहेतु करंती हिंदू मानकर वैश्य कास्ट आउ तांका भीतर सिमिलारिटी थिवारु किछि मात्रा रे जैन मध्य वैश्य कास्ट रो घरे झी मान को बह था पु मान वैश्य कास्ट झील मान को बह हिंदू मान फंक्शन एंड फेस्टिवल्स रही बहर अन्न्य रिलीजियस फंक्शन एंड फेस्टिवल रही दीपावली से जीवन शैली भर पालन कर बेसिकली से भिक्षावृत्ति को जो माने बुद्धिस्ट जैन मंक अच्छा से माने भिक्षावृत्ति को ग्रहण कर कठोर भाव कठोर वृत्ति हूँ भिक्षावृत्ति जो थे से जी भिक्षा आणती दे बिलीव दैट दैट इज एनफ फॉर देयर फूड आ बेसी दरकार नहीं बचापी दरकार ए सब भित्ति को लेकर जैन मानक वेज अफ लाइफ कंटिन्यू कैर नेक्स्ट विल कंटिन्यू विथ बुद्धिज्म बुद्धिज्म रे हमें देखिवा बुद्ध गौतम बुद्ध वाज द फाउंडर ऑफ द रिलीजियन बुद्धिज्म हिज फैमिली नेम वाज सिद्धार्थ He was the prince of the kingdom of a Sakya and a Kshatriya or a warrior by caste.
ସେମାନେ ଗୌତମ ବୁଦ୍ଧଙ୍କର ପାରିବାରିକ ନାଁ ଥିଲା ସିଦ୍ଧାର୍ଥ, ଯିଏକି ଜଣେ ରାଜ ପରିବାରର ଥିଲେ, ଶାକ୍ୟ ରାଜବଂଶର ଦ୍ୱାଦଶ ଥିଲେ, ବାଇକାଷ୍ଟ ସେ ଥିଲେ କ୍ଷତ୍ରିୟ। ସିଦ୍ଧାର୍ଥ ଆଡ଼େ ସ୍ପିରିଚୁଆଲ ଆଣ୍ଡ ହ୍ୟୁମାନିଷ୍ଟିକ ଆଉଟଲୁକ୍ ସିନ୍ସ ହିଜ୍ ଚାଇଲ୍ଡହୁଡ଼। ପିଲାଟି ଦିନ ଠାରୁ ତାଙ୍କର ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଆଉ ମାନବବାଦୀ ଗୁଣ ତାଙ୍କ ଭିତରେ ପରିପ୍ରକାଶ ହେଇଥିଲା। ହି ୱାଜ୍ ମ୍ୟାରେଡ୍ ଆଟ୍ ଦ ଏଜ୍ ଅଫ୍ 16 ଉଇଥ୍ ଯଶୋଧରା, ତାଙ୍କର ପତ୍ନୀଙ୍କ ନାଁ ଥିଲା ଯଶୋଧରା। ଆଟ୍ ଦ ଟର୍ଣ୍ଣିଂ ପଏଣ୍ଟ ଅଫ୍ ହିଜ୍ ଲାଇଫ୍ କେମ୍ ଆଟ୍ 29 29 ବର୍ଷ ବୟସରେ ତାଙ୍କ ଜୀବନର ପରିବର୍ତ୍ତନ ଘଟିଲା ବିକଜ୍ ଅଫ୍ 3 ରିଜନ୍ସ। ହ୍ୱେନ୍ ହି ରିଅଲାଇଜ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ମେନ୍ ଆର୍ ସବଜେକ୍ଟ ଟୁ ଓଲ୍ଡ ଏଜ୍, ସିକ୍ନେସ୍ ଆଣ୍ଡ ଡେଥ୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ହ୍ୟୁମାନ୍ ଲାଇଫ୍ ଇଜ୍ ସଫରିଂ, ସେ ବିଶ୍ୱାସ କଲେ ଯେ ମଣିଷ ତିନିଟା ଅବସ୍ଥା ଦେଇ ଗତି କରୁଛି। ଗୋଟେ ଅବସ୍ଥା ହେଉଛି ବୃଦ୍ଧାବସ୍ଥା, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଉଛି ଅସୁସ୍ଥତା, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଉଛି ମୃତ୍ୟୁ। ଏ ତିନିଟା ଅବସ୍ଥା ହେଉଛି ମଣିଷର ସଫରିଂ। କୌଣସି ମଣିଷ ପୃଥିବୀରେ ନାହିଁ ଯିଏକି ଏ ତିନିଟାକୁ ଆଡ଼େଇ ଦେଇପାରିବ, ଏ ତିନିଟା ବୃଦ୍ଧ ଖସି ଯାଇପାରିବ। ସେଥିପାଇଁ ସେ କହିଲେ ହି ହିମସେଲ୍ଫ ରିଜର୍ଭ ଅନ୍ ଦ ଗ୍ରେଟ୍ ଇନିସିଏସନ୍ ଟୁ ଗିଭ୍ ଅପ୍ ଦ ପ୍ରିନ୍ସ ଲାଇଫ୍ ଆଣ୍ଡ ବିକମ୍ ଏ ୱାଣ୍ଡରିଂ ଆସେଟିକ୍। ସେ ଆକୁ ଭିତ୍ତି କରି ସେ ଗୃହତ୍ୟାଗ କଲେ, ରାଜକୀୟ ଜୀବନକୁ ପରିତ୍ୟାଗ କରିକିରି ତପସ୍ୱୀ ଜୀବନ ଧାରଣ କଲେ। ତାଙ୍କର ଜଣେ ନବଜାତ ଶିଶୁ ମଧ୍ୟ ଥିଲା, ତାକୁ ମଧ୍ୟ ସେ ଭୁଲି ତ୍ୟାଗ କରି ସ୍ତ୍ରୀ ଆଉ ପୁଅକୁ ଛାଡ଼ି ସେ ତପସ୍ୱୀ ଭାବରେ ଘୁରି ବୁଲିଲେ। କ'ଣ ପାଇଁ? ଟୁ ରିଅଲାଇଜ୍ ଦ ମିନିଂ ଅଫ୍ ଟ୍ରୁଥ୍, ସତ୍ୟର ଅନୁସନ୍ଧାନ କରିବା ପାଇଁ। ଯେଉଁଥିପାଇଁ ସେ ଅପ୍ ଟୁ 6 ଇୟର୍ସ 6 ବର୍ଷ ଧରି ତପସ୍ୟାରେ ମଗ୍ନ ରହିଲେ। ଏକ ବଟବୃକ୍ଷ ଯାହାକୁ କହୁଛେ ଆମେ, ବଟବୃକ୍ଷ ତଳେ ବସି ତପସ୍ୟା କଲେ 6 ବର୍ଷ ଧରି ବରଗଛ ମୂଳେ। 6 ବର୍ଷ ପରେ ତାଙ୍କୁ ଜ୍ଞାନ ସିଦ୍ଧି ହେଇଥିଲା। ଯେଉଁଠି ସେ ବସିକିରି ତପସ୍ୟା କରୁଥିଲେ ତାକୁ ଆଜି ଆମେ ଜାଣିଛେ, ସେ ଜାଗାର ନାଁ ହେଉଛି ବୁଦ୍ଧ ଗୟା ହିସାବରେ ପ୍ରସିଦ୍ଧ। ତେଣୁ ଏଇ ବୌଦ୍ଧ ଧର୍ମର ଯେଉଁ ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର ଗୌତମ ବୁଦ୍ଧ କଲେ, ଏଇ ବୌଦ୍ଧ ଧର୍ମର ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଡକ୍ଟ୍ରିନ୍ କ'ଣ ଥିଲା, ଏସେନ୍ସ ଅଫ୍ ବୁଦ୍ଧିଜିମ୍ କ'ଣ ଥିଲା? ଜେନେରାଲି ଦ୍ୟାଟ୍ ୱାଜ୍ 4 ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଡକ୍ଟ୍ରିନ୍ ଅଫ୍ ଦ ବୁଦ୍ଧିଜିମ୍। ଗୋଟେ ହେଉଛି ଲାଇଫ୍ ଇଜ୍ ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲି ଡିସାପଏଣ୍ଟମେଣ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ସଫରିଂସ୍, ଜୀବନ ହେଉଛି ମୂଳତଃ ନିରାଶା ଆଉ ପୀଡ଼ା ଦ୍ୱାରା ଭରିକିରି ରହିଛି। ଦ୍ୱିତୀୟରେ ହେଉଛି ସଫରିଂ ଇଜ୍ ଏ ରେଜଲ୍ଟ ଅଫ୍ ୱାନ୍ସ ଡିଜାୟାର ଫର୍ ପାୱାର୍, ପ୍ଲେଜର୍ସ ଆଣ୍ଡ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁଡ୍ ଏକ୍ଜିଷ୍ଟାନ୍ସ। ହ୍ୟାଲୋ ସାର୍, ସଫରିଂ ଅଛି, ହ୍ୟାଲୋ, ଏ ସଫରିଂ କ'ଣ ପାଇଁ ହେଉଛି? ହ୍ୟାଲୋ, ବିକଜ୍ ଅଫ୍ ଡିଜାୟାର, ଯୋଉଟାକ ଆମେ କହୁଛେ ବୁଦ୍ଧିଷ୍ଟ ମାନେ ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର କରୁଥିଲେ, କାମନାର ବିନାଶରେ ଦୁଃଖର ବିନାଶ। ଯଦି ଡିଜାୟାର୍ସ ନ ରହିବ ତାହେଲେ ଦୁଃଖ ଆସିବନି, ସଫରିଂ ଆସିବନି। ସଫରିଂ ଆସୁଛି ମଣିଷ ଭିତରକୁ ବିକଜ୍ ଅଫ୍ ହେଭି ଡିଜାୟାର୍ସ, ଆମ ଭିତରେ କାମନା ଏତେ ବଢ଼ିଯାଇଛି, ରହିବା, ଖାଇବା, ପିନ୍ଧିବା, ଗାଡ଼ି ଚଢ଼ିବା, ଭଲ ଘରେ କରିକିରି ରହିବା, ଭଲ ଦାମିକିଆ କାର୍ ଚଢ଼ିବା, ଭଲ ପାଠ ପଢ଼ାଇବା, ପିଲାଙ୍କୁ ଫରେନ୍ କଣ୍ଟ୍ରିଜ୍କୁ ପିଲାଙ୍କୁ ପଠାଇବା, ଏଇସବୁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଯେଉଁ କାମନା ଡିଜାୟାର୍ସ ରହିଛି। ଗୋଟାଏ କାର୍ ଅଛି ଆଉ 2-4ଟା କିଣିବା, ଗୋଟାଏ ବିଲ୍ଡିଂ ଅଛି ଆହୁରି ବିଲ୍ଡିଂ କରିବା, କୋଟିଏ ଅଛି ଆହୁରି ତାକୁ 100 କୋଟି କରିବା। ସୋ ଡିଜାୟାର୍ସ, ଯାହା ଇକୋନୋମିକ୍ସ କହୁଛି, ହ୍ୟୁମାନ୍ ଡିଜାୟାର୍ସ ଆର୍ ଅନ୍ଲିମିଟେଡ୍, ଦ୍ୟାଟ୍ କ୍ୟାନ୍ ନେଭର୍ ବି ସାଟିସ୍ଫାଏଡ୍, ତାକୁ କେବେ ସମାପ୍ତ କରିହେବ ନାହିଁ। ତେଣୁ ମଣିଷ କାମନା ସବୁବେଳେ କାମନାରେ ଛନ୍ଦି ହେବା ଦ୍ୱାରା ମଣିଷ କ'ଣ ହେଉଛି ନା ସଫରିଂ ପାଉଛି, ଦୁଃଖ ପାଉଛି। ତେଣୁ ବୁଦ୍ଧ କହିଲେ ଏଇ ଯୋଉ କାମନାର ବିନାଶ ଘଟିଲେ ଦୁଃଖର। ହ୍ୟାଲୋ ସାର୍, ହଁ
ସାର୍ ସେ ବୁଦ୍ଧଦେବ ଯେତେବେଳେ ମାନେ ଯେତେବେଳେ ତପସ୍ୟା କରୁଥିଲେ ତାଙ୍କୁ କେତେ ବୟସ ହଉଥିଲା ସାର୍? ସେଟା କହିଲେ 29 ଇୟର୍ସରେ 29 ଠିକ୍ ଅଛି ସାର୍। ଇୟର୍ସ ଯେତେବେଳେ ତାଙ୍କୁ ହେଲା ସେତେବେଳେ ଘର ଛାଡ଼ିଦେଲେ, ଘର ଛାଡ଼ିକିରି 6 ବର୍ଷ ଧରି ତପସ୍ୟାରେ ବସିଲେ, ହଁ ତାପରେ ତାଙ୍କୁ ସିଦ୍ଧି ପ୍ରାପ୍ତ ହେଲା। ଓକେ ସାର୍। ତୋ ବୁଦ୍ଧିଷ୍ଟ ମାନଙ୍କର ବୁଦ୍ଧଙ୍କର ଯୋଉ ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର ଥିଲା, ବୁଦ୍ଧିଜିମର ଯୋଉ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଡକ୍ଟ୍ରିନ୍ ଥିଲା, ମୂଳ ମନ୍ତ୍ର ଥିଲା, ସେଇଟା 4 ପ୍ରକାର ଥିଲା। ଗୋଟେ ହେଉଛି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଯୋଉଟା କହିଲି, ଲାଇଫ୍ ଇଜ୍ ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲି ଡିସାପଏଣ୍ଟମେଣ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ସଫରିଂ। ସଫରିଂ ଇଜ୍ ଦ ରେଜଲ୍ଟ ଅଫ୍ ଡିଜାୟାର୍ସ, ଡିଜାୟାର୍ସ ଫର୍ ପାୱାର କହିପାର, ପ୍ଲେଜର କହିପାର। ଥାର୍ଡ ହେଉଛି ଟୁ ଟୁ ଷ୍ଟପ୍ ଡିସାପଏଣ୍ଟମେଣ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ସଫରିଂ, ୱାନ୍ ମଷ୍ଟ ଷ୍ଟପ୍ ଡିଜାୟାର। ଏଇ ସଫରିଂ ବା ଦୁଃଖର ବିନାଶ କରିବାକୁ ହେଲେ କାମନାର ବିନାଶ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଫୋର୍ଥରେ ହେଉଛି ଦ ୱେ ଟୁ ଷ୍ଟପ୍ ଡିଜାୟାରିଂ ଆଣ୍ଡ ସଫରିଂ ଇଜ୍ ନୋବୁଲ୍ ଏଇଟ୍ ଫୋଲ୍ଡ ପ୍ୟାଥ। ଏଇ ଡିଜାୟାର୍ସକୁ ବିନାଶ କରିବାକୁ ହେଲେ ଆମକୁ, ବା ନିର୍ବାଣ ପ୍ରାପ୍ତି କରିବାକୁ ହେଲେ, ପାଇବାକୁ ହେଲେ ଆମକୁ ତାଙ୍କର ଗୋଟେ ଅଷ୍ଟମାର୍ଗ ଥିଲା, ଏଇଟ୍ ଫୋଲ୍ଡ ପ୍ୟାଥ ଥିଲା, ତାକୁ ଗ୍ରହଣ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ସେ ଏଇଟ୍ ଫୋଲ୍ଡ ପ୍ୟାଥ କ'ଣ ନା, ଗୋଟେ ହେଉଛି ରାଇଟ୍ ଭିଉଜ୍, ରାଇଟ୍ ଇଣ୍ଟେନସନ୍, ରାଇଟ୍ ସ୍ପିଚ୍, ରାଇଟ୍ କଣ୍ଡକ୍ଟ, ରାଇଟ୍ ଲାଇଭଲିହୁଡ଼, ରାଇଟ୍ ଏଫର୍ଟ, ରାଇଟ୍ ମାଇଣ୍ଡଫୁଲନେସ୍, ରାଇଟ୍ କନସେନ୍ଟ୍ରେସନ୍। ଏ 8ଟା ହେଉଛି ଅଷ୍ଟମ ମାର୍ଗ, ଯାହାକୁ ଯଦି ତମେ ଗ୍ରହଣ କରିବ ଜଣେ ଲୋକ, ତାହେଲେ ତାର କାମନାର ବିନାଶ ଘଟିବ, ଦୁଃଖର ମଧ୍ୟ ବିନାଶ ଘଟିବ, ତାକୁ ବୁଦ୍ଧତ୍ୱ ପ୍ରାପ୍ତ ହେବ। ସଠିକ ଦୃଷ୍ଟିରେ ଭଙ୍ଗୀକୁ ନେଇକରି ସେ ଚାଲିବ, ସଠିକ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟକୁ ନେଇ ଚାଲିବ, ସଠିକ କଥା କହିବ, ସଠିକ ବ୍ୟବହାର କରିବ, ସଠିକ ଜୀବନଯାପନ କରିବ, ସଠିକ ଭାବରେ ଚେଷ୍ଟା କରିବ, ସଠିକ ମାନସିକତାକୁ ନେଇକରି କାର୍ଯ୍ୟ କରିବ, ସଠିକ ଭାବରେ ସତର୍କ ରହିବ ଜୀବନରେ, ତାହେଲେ ଏଇ 8ଟା ମାର୍ଗକୁ ନେଲେ ତାର ବୁଦ୍ଧିତ୍ୱ ପ୍ରାପ୍ତ ହେବ। ତେଣୁ ବୁଦ୍ଧ ଧର୍ମର ଦ୍ୟାଟ ୱାଜ ଦ ବେସିକ ଡକ୍ଟ୍ରିନ୍ ବା ଏସେନ୍ସ ଅଫ୍ ବୁଦ୍ଧିଜିମ୍। ବୁଦ୍ଧିଷ୍ଟ ମାନଙ୍କର ସୋସିଆଲ ଅର୍ଡର ମଧ୍ୟ ସେଇ ଟାଇପ୍ର ଥିଲା, ସାମାଜିକ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଅନୁସାରେ ବୁଦ୍ଧିଷ୍ଟ ମାନଙ୍କ ବା ବୁଦ୍ଧ ପ୍ରଚାର କରୁଥିଲେ ଯେ ଯେକୌଣସି ଜାତି ବା ସମ୍ପ୍ରଦାୟକୁ ଛାଡ଼ି ଆମେ ସବୁବେଳେ ଚିନ୍ତା କରିବା ଦରକାର। ବୁଦ୍ଧଙ୍କର 3ଟା ସ୍ଲୋଗାନ ଥିଲା, ମନ୍ତ୍ର ଥିଲା, ବୁଦ୍ଧଂ ଶରଣଂ ଗଚ୍ଛାମି, ସଂଘଂ ଶରଣଂ ଗଚ୍ଛାମି, ଧର୍ମଂ ଶରଣଂ ଗଚ୍ଛାମି। ତେଣୁ ଆଇ ଗୋ ଫର୍ ରିଫ୍ୟୁଜ୍ ଟୁ ବୁଦ୍ଧ, ବୁଦ୍ଧଙ୍କ ଶରଣରେ ମୁଁ ଯିବି। ଆଇ ଗୋ ଫର୍ ରିଫ୍ୟୁଜ୍ ଟୁ ଦ ଲ, ଧର୍ମଂ ଶରଣଂ ଗଚ୍ଛାମି, ନୀତି ନିୟମ ବା ଧର୍ମକୁ ଅନୁସରଣ କରିବି। ଆଇ ଗୋ ଫର୍ ରିଫ୍ୟୁଜ୍ ଟୁ ଦ ଅର୍ଡର, ସଂଘଂ ଶରଣଂ ଗଚ୍ଛାମି, ଅର୍ଡର ମାନେ ସୋସିଆଲ ଅର୍ଡର, ସୋସାଇଟି। ସୋ ଦିସ୍ ୱାଜ ଦ ସୋସିଆଲ ଅର୍ଡର ଅଫ୍ ଅ ବୁଦ୍ଧିଜିମ୍। ଏଇ ସ୍ଲୋଗାନ ମାଧ୍ୟମରେ ବୁଦ୍ଧ ପ୍ରଚାର କରୁଥିଲେ, ଆକୁ ଯିଏ ଫଲୋ କରିବ ତାର ସାମାଜିକ ବିଧି ବ୍ୟବସ୍ଥା ଠିକ୍ ଠାକ୍ ରହିବ। ସୋ ଦେନ୍ ଆଫ୍ଟର ୱିଲ୍ ଡିସ୍କସ୍ ଦ ଗ୍ରୋଥ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ଡିକ୍ଲାଇନ୍ ଅଫ୍ ବୁଦ୍ଧିଜିମ୍ ଇନ୍ ଇଣ୍ଡିଆ। ତମକୁ କହିଲେଣି, ୱି ହାଭ୍ ଅଲରେଡ଼ି ବିନ୍ ଡିସ୍କସ୍ ଏବାଉଟ୍ ଅରିଜିନ୍ ଅଫ୍ ବୁଦ୍ଧିଜିମ୍, ତାର ଗ୍ରୋଥ କେମିତି ହେଲା, ଡିଫରେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ୍ ଆଣ୍ଡ ସବ୍ ସେକ୍ସନ୍ କଥା କହିଲି, ଦିଗ ତମର ହୀନଯାନ, ମହାଯାନ ଆଉ ବିରାଜାନ, 3ଟା ସେକ୍ସନ୍ର ଉତ୍ପତ୍ତି ଲାଭ କଲା ପର୍ଯ୍ୟାୟକ୍ରମେ ଗ୍ରାଜୁଆଲି ଏମଙ୍ଗ ଦ ବୁଦ୍ଧିଷ୍ଟ। ଅଲ୍ ଦ ବୁଦ୍ଧିଷ୍ଟ ଆର୍ ଡିଭାଇଡେଡ୍ ଇନ୍ ଟୁ 3 ସେକ୍ସନ୍ସ, ହୀନଜନ, ମହାଜନ ଆଣ୍ଡ ବିରାଜନ। ଏ 3ଟା ସେକ୍ସନ୍ ଭିତରେ ଯେଉଁ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଘଟିଲା,
तीनिटा सेक्शन तीनिटा मतवाद को लेकर कार्य कले जो बुद्धिजीवी विनाश धीरे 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 बुद्धिजीवी जो व्यापक प्रचार प्रसार इंडिया चलता देर वाज द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ऑफ बुद्धिज्म इन इंडिया ग्रेजुअली दैट वाज अ डिक्लाइन इन इंडियन सब कॉन्टिनेंट नेक्स्ट दैट इज यूनिट 21 क्रिश्चियनिटी नेक्स्ट यूनिट यूनिट 21 जो थे हमें डिस्कशन कर दिया अनदर कंपोनेंट्स ऑफ रिलीजन प्लुरलिज्म इन इंडिया दैट इज नोन एज क्रिश्चियनिटी As indicated, I have already told you, India is a plural society. One of the significant elements of this plurality is that of the religious belief system and religious practice among the Christians. As you know that, Christianity is an important world religion. वर्ल्ड रु हाइएस्ट लोक हूँ ख्रीस्टन संप्रदायर लोक तेणु ख्रीस्टन रिलीजन हूँ वर्ल्ड रु टॉप रिलीजन जनसंख्या दृष्टि तार व्यापक प्रचार प्रसार हवा द्वारा पृथ्वीर अधिकांश लोक हूँ ख्रीस्टन धर्मावलंबी अटंती तेणु ए साइजेबल सेक्शन ऑफ इंडियन पॉपुलेशन फॉलोज क्रिश्चियनिटी आम भारत में बहुत लोग मैंने क्रिश्चियनिटी थर्ड पोजिशन में रही इन कंपैरिजन टू हिंदूज एंड इस्लाम इन इंडिया इट विल बी सोशियोलॉजिकली सिग्निफिकेंट इफ यू एनालाइज एंड नो द बेसिक टेनेंट्स ऑफ क्रिश्चियनिटी एंड इट्स सोशल ऑर्गेनाइजेशन यदि आम सामाजिक दृष्टिकोण रु आर धार्मिक विचारधारा को आलोचना करवा आर सांगठनिक विचारधारा को आलोचना करवा तेल वी कैन गेट ए आइडिया अबाउट द डिफरेंट रिलीजियस राइट्स आइडियोलॉजी ऑफ क्रिश्चियनिटी सो व्हाट आर द बेसिक सोर्सेस of ideology and beliefs of Christianity. As you know that Christianity is the religion founded by Jesus Christ. Jesus Christ, but it has its root in Judaic tradition. Jesus Christ hochandi ame samaste janiche Christ dharma ro pratishthata. Kintu ta purburu ख्रीष्ट धर्म जीशु ख्रीष्ट द्वारा प्रतिष्ठाता प्रतिष्ठा होते सत्व यो धर्म मूलत इनफ्लुएंस्ड बाय द जोड़िया रिलीजन कम्युनिटी व्हिच इज नोन एज आम जहाँ कौचे यहूदी यहूदी धर्म द्वारा से प्रथम रु प्रभावित थिला And it is continued among the revealed or divinely inspired religions. जेते धर्म अछि हमें जेते बले परमेश्वर को ऊपर विश्वास करूचे क्रिश्चियनिटी मध्य पूरा मात्रा रे परमेश्वर भगवान को ऊपर विश्वास करे एंड द divinely inspired religious precepts are contained in the holy book of the Christian which is known as a Bible. And the Bible is divided into two books. One is Old Testament, another one is New Testament. तेणु ख्रीस्टन मानक जो धर्मग्रंथ रही तार ना हूँ बाइबल जो थे जहाँ को दी भाग विभक्त कराई गोटे हूँ ओल्ड टेस्टामेंट बा पुराणा नियमधारी बाइबल जहाँ जीशु ख्रीष्ट जन्म पूर्वर कौन सब घटना घटी से विषय लिखित अच्छी बेसिकली को लांगुएज लिखा अच्छी
the Old Testaments dealing with the period before the birth of Jesus Christ were originally written in Hebrew and partly in Aramean. Hebrew भाषा गोटे अच्छी Hebrew भाषा से Hebrew भाषा रे गुड़ा को लिखा है ची किसी मात्रा से पुराना नियमधारी बाइबल रे तमें पाइवो आर्मेन भाषार किसी अंश तापर जो न्यू टेस्टामेंट बाइबल जो अनदर बुक्स टा अच्छी दैट इज नोन एज न्यू टेस्टामेंट व्हिच इज डीलिंग विथ द लाइफ एंड टीचिंग्स ऑफ जीसस एंड द एक्ट ऑफ व्हिच अपोस्टल्स व्हिच डेफिक द फॉर्मेटिव पीरियड ऑफ क्रिश्चियनिटी वी आर ओरिजिनली रिटन mostly in Greek and partly in Aramaic. तेनो नुआ जो नियमधारी जो बाइबल अच्छी सेटा जीशु ख्रीष्टर जन्म परवर्ती अच्छी जो थे जीशु ख्रीष्टर प्रचार प्रसार ख्रीष्ट धर्म बाबत केमी करते टीचिंग शिष्य मान जो कार्यक्रम एगुड़ाक सब लिपिबद्ध हो रही. सो जेनेली जो न्यू बुक्स रे लिखित थिबा बही गुड़ाक साधारण प्रचार प्रसार करे द सुपरनैचुरल पावर व्हिच इज द डिवाइन पावर एंड व्हिच इज रिलेटेड विथ द फादर जीसस क्राइस्ट. सेंट्रल टू द क्रिश्चियन फेथ इज द आइडेंटिटी ऑफ इट्स फाउंडर जीसस क्राइस्ट. क्राइस्ट was a historical figure born about 2000 years ago. Jesus Christ 2000 वर्ष पूरे जन्म पूर्वे 2000 वर्ष पूर्वे जन्म ग्रहण करथिले. He lived a short span of life 33 years and his public life covered only the last 3 years during which he healed people, performed miracles, even raising people from the dead. Taught his disciples how to live the life that would be pleasing to God. Jesus Christ matra 33 barsha kala banchi chende alpa samay pai se asithile prithibi ko avatar hisabare bhagwan kar duto hisabare jo tare 33 barsha ro tangra public life 3 barsha matra katichi lokamanko sahit khrista dharma ro prachar prasar re जो तरह से डिफरेंट टाइप ऑफ मिराकल्स कर लोक मान को रोगाग्रस्त लोक को भल कर मृत लोक को जीवित टॉट डिसिपल्स हाउ टू लिव द लाइफ दैट वुड बी प्लीडिंग टू गॉड. तांकर शिष्य मान को प्रवचन दे निर्देश दे केमिति गोटे भल जीवन जापन कले तुम भगवान निकट तो रही पार. सो ऑल दिस आर रिगार्डिंग द टीचिंग्स ऑफ द बुद्ध विदिन देयर लाइफ पीरियड ऑफ 33 इयर्स. तापरे तुम्हारा डिफरेंट कॉन्सेप्ट ऑफ द बाइबल बाइबल जो कॉन्सेप्ट अच्छी तादरे कौन सब कंटेंट्स अच्छी मुख्य मुख्य प्रथम तो बाइबल कहूँ गॉड इज वन बट रिवेल्ड हिमसेल्फ इन द बाइबल एज ए थ्री पर्सन्स द फादर द सन एंड द होली स्पिरिट. सच ए कंसेप्शन ऑफ गॉड इज डिस्क्राइब्ड एज the mystery of the unity in the trinity and the trinity in the unity. According to the bible Jesus is god. The son and born of a virgin mary who conceived by the holy spirit
The incarnation of Jesus as a man, according to the Bible, is a part of a divine plan for the atonement of the sins of mankind. Bible जो कथा वस्तु अच्छी मुख्य कथा वस्तु बा मुख्य कंटेंट्स भीतर प्रथम रही भगवान बा परमेश्वर होचंदी तीनोटी रूप रे प्रकट हुवंती पृथ्वी रे गोटे हूँ पिता रूप रे गोटे पुत्र रूप रे आ गोटे पवित्र आत्मा रूप रे परमेश्वरंकर बा ईश्वरंकर ए प्रकार अवधारणा तीनोटी रे एक एक रे तीन रहस्य बाइबल ने वर्णना कराई बाइबल अनुसार जीशु होचंदी निजे परमेश्वर अटंती जीशु इज द गॉड हिमसेल्फ से पुत्र अटंती जहांकर जन्म कुआरी मेरिया मैरी कठारु हेतला पवित्र आत्मा द्वारा नारी गर्भवती है जन्म दे थिले जीशु ख्रीष्ट को तेणु जीशुंकर मानव रूप से जो जन्म हवाटा दैट वाज डिटरमिन्ड बाय द डेस्टिनी सेटा परमेश्वर द्वारा निर्धारित होता जैसे पृथ्वी पृष्ठ को आसवे मानव जातिर पापर प्रायश्चित करेंगे दैट वाज द बिगिनिंग ऑफ द कंटेंट्स ऑफ द बाइबल्स बाइबल्स रो जो कंटेंट्स अच्छी बा कॉन्सेप्ट अच्छी तार प्रथमार्ध रे लिखित अच्छी तापरे बाइबल कौन कहुची सेकंड रे द बाइबल टीचर्स द मैन हैज बॉडी एंड अ सोल वेयर एज द बॉडी पेरिशेस विथ डेथ द सोल सर्वाइव्स इटर्नली मनीष रोटे शरीर रही तार आत्मा अच्छी से टाइप मनीषर जो शरीर मटी विलीन हो गला परे आत्मा विलीन हो न थाए आत्मा सब आत्मार रिबार्थ थाए Salvation in Christianity means the survival of the soul and the individual personality in a happy existence in heaven after death. Bible le varnana achi after death soul swarga ku jae jouti se parameshwar ka pakhare atma sukhare rahi thai. Contrary to the belief in the transparent migration of a soul, Christianity teaches that human beings live only once on the earth and so have हमें जो रिवर्त कहे आत्मा गला Christianity माने कहते ना मनुष्य आत्मा थे जन्म नहीं था शरीर रूप से जन्म नहीं पृथ्वी में रहा बेले जहाँ काम करे से खुशी अनुतप्त करने दरकार जहाँ पर आफ्टर डेथ ही विल लिव ए हैप्पी लाइफ सो ऑल्दो द ओरिजिनल सिन कंडेम्ड मैन टू द इटर्नल डैमेशन यदि से किसी पाप काम करुची ही विल सफरिंग फ्रॉम सिन यदि बैड डेट्स किसी करुची ताले से पाप द्वारा कबलित होकर रही आम को सब बड़े भल कम करने को पड़ो द बाइबल इज क्लियर ऑन दिस पॉइंट इज कोटिंग आई एम द वे द ट्रुथ एंड द लाइफ नो वन कम्स टू द फादर एक्सेप्ट थ्रू मी तेणु बाइबल सब कह एकमात्र बाट हूँ मुझे जीशु ख्रीष्ट निज कहते मुझे बास्तव मुझे जीवन तेणु जो माने मो माध्यम दे आसवे से माने ही जीवन में सक्सेस पाइबे परमेश्वर निकटतर हो पारे सुखमय जीवन जापन करें मोक्ष प्राप्ति पाई सो ऑल दिस आर रिगार्डिंग द कंटेंट्स ऑफ द बाइबल व्हाट वाज द टीचिंग्स ऑफ क्रिश्चियनिटी
ख्रीस्टियन धर्मर शिक्षा कौन थिला? प्रथम टीचिंग्स होची प्यूरिटी ऑफ अ पर्सन एंड द मोरल डीड्स, प्यूरिटी ऑफ अ पर्सन एंड मोरल डीड्स। सेकंड वन इज फास्ट रहुची व्यक्तिर शुद्धता और नैतिक कार्य, जड़े व्यक्ति हाउ टू मेंटेन द प्यूरिटी थ्रू इट्स गुड डीड्स, भल काम करिकिरी भल चिंता करिकिरी से शुद्धता अर्जन करिवा दरकार। एंड दैट वाज पॉसिबल ओनली थ्रू मोरल डीड्स, नैतिक मूल्य भित्तिक काम कले जड़े शुद्धता अवलंबन करि परिवो, विशुद्ध मनीष हिसाब से शुद्ध मनीष हिसाब से तार पर्सनालिटी डेवलपमेंट हो पार। सेकेंड टीचिंग्स रोचे फॉरगिविंग सिन्स एंड इविल्स, पाप और भूल क्षमा। जीशु ख्रीष्ट सब कहते जेसस इंप्रेसेस अपॉन हिज फॉलोअर्स दैट लेट अलोंग मर्डर इवन द एक्सप्रेशन ऑफ एंगर अगेंस्ट अदर अमाउंट्स टू सिन, and that God does not accept a prayer and a gift unless we first reconcile ourselves with each other. Teno Jesu Christ sabuwala tangar nijara followers ba anugai manu kahutile je ame jadi je hatya katha chhara anya upare ragi jiba madhya papo, hatya to bahut aguku, hatya to bahut boda papo, किंतु अन्य उपरे रागीबा अन्य को ईर्ष्या करिबा क्रोध करिबा होची गोटे पाप। जे पर्यंत आमे परस्पर मध्ये मेल करि नाहु तबे परमेश्वर बा ईश्वर आम प्रार्थना बा उपहार को स्वीकार करि नथान्ति। जे पर्यंत आमे संघबद्ध जीवन सुसंगति समाज रे परस्पर भीतर मिलिमिशि चलिबु यूनिवर्सल ब्रदरहुडनेस को डेवलप करिनु से पर्यंत आमे परमेश्वरंकर निकटतर हेइ परिबा नाहि। That was the meaning of forgiving sins and evils. Next teaching thila, that was known as prachar, su samachar ba prachar, then dikhya grahana, evangelization and baptism. सुसमाचार प्रचार करिबा ख्रीष्ट धर्मर कथा को जीशु ख्रीष्ट जहाँ कही बाइबल रे जहाँ लेखा अच्छे ताकु प्रचार प्रसार करिबा नुआ नुआ लोकों को आणि ख्रीष्ट धर्म सहित दीक्षित करिबा। दैट वाज द टीचिंग्स ऑफ क्रिश्चियनिटी। सो दीज आर थ्री मोस्ट इंपोर्टेंट टीचिंग्स ऑफ द क्रिश्चियनिटी, purity of a person and the moral deeds, forgiving sins and evils, evangelization and baptism, su samachar ra prachar prasar kariba au dikhya grahan kariba, e tinta auchi mukhya shikhya khrista dharma ra thila jaha bible le likhito achi. Ta pare pare ame janiba christian social order, christian manankar samajika byabostha kon thila, ख्रीस्टियन मानकर सामाजिक जीवन में सोशल लाइफ रे तीनटा ऑर्डर को से माने सामाजिक व्यवस्था को मानिकरी चलुथिले। व्हाट आर दीज थ्री इंपोर्टेंट सोशल ऑर्डर्स? द फर्स्ट वन इज यूनिवर्सल ब्रदरहुड, सार्वजनिक भातृभाव। द फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ द आइडियल सोसाइटी अकॉर्डिंग टू जेसस इज द आइडिया ऑफ यूनिवर्सल ब्रदरहुड। ये होची मूल मंत्र थिला जे आमे समस्ते भाई भाई ये चलिबा आम भीतर हिंसा ईर्षा रहिबो नाही। बाय व्हिच ऑन द बेसिस ऑफ दैट यूनिवर्सल ब्रदरहुड वी विल आल्सो लव द गॉड। ए टाइप रो भातृभाव रहिले आमे भगवान कर निकट रही परिबा। तापर सेकंड सोशल ऑर्डर थिला इगालिटेरियन आउटलुक, समानतावादी चिंताधारा, इगालिटेरियन आउटलुक। आदरे ख्रिस्टियन संप्रदायर विश्वास अच्छी द सेकंड इंपोर्टेंट प्रिंसिपल ऑफ
Christian social order is the egalitarian outlook. The Christian church brought together people from different races, culture, classes, and forged a new spirit of coherence, unity, and equality among them. Then Christian संप्रदायर विश्वास रही सामाजिक विधि व्यवस्था द्वितीय पर्यायर से माने विश्वास करती जे आम समस्त को सामान दृष्टि देखा से माने चर्च रे सब संप्रदायर लोक निमंत्रण करती सब संस्कृति को प्रशय दिखती संस्कृति प्रेमी लोक कि श्रेणी गरीब धनी पार्थक्य न थाए जहाद्वारा कि संदेश दिखती समाज को विल मेंटेन ए सोशल यूनिटी एंड इक्वालिटी एमंग अस आम भितर सामाजिक एकता और समानता आम बजाय रखिपर जदि आम इगालिटेरियन आउटलुक को मेंटेन करवा थर्ड रे सर्विस ऑफ द अंडर प्रिविलेज दलित मानकर अवहेलित मानकु सेवा प्रदान करवा दोज हु आर द पुअर पीपुल हैंडिकैप्ड पीपुल दोज हु आर सोशियली एंड इकोनोमिकली बैकवर्ड पीपुल इन डिफरेंट कंटेक्स्ट आम अंडर प्रिविलेज लोक मानक सर्वदा गुरुत्व देवा दरकार से मानकर सेवा करवा दरकार दैट वाज द थर्ड सोशियाल अर्डर ऑफ द क्रिश्चियनिटी जो क्रिश्चियनिटी रो सरल प्रकार व्यवस्था रही अन्य धर्म जमी जटिल भावना रही क्रिश्चियनिटी रो जो सरल सामाजिक व्यवस्था रही अन्य धर्मर लोक मैंने सहजरे ग्रहण कर पार्थिले दे हैव कन्वर्टेड देमसेल्व्स टुवर्ड्स द क्रिश्चियनिटी से माने निज को और निजर धर्म मूल धर्म छाड़कर क्रिश्चियनिटी धर्म को अवलंबन करने इच्छुक थे से सारा पृथ्वीर क्रिश्चियन संप्रदायर संख्या लोक मान संख्या हूँ अधिक सो ऑल दिस रिगार्डिंग द क्रिश्चियनिटी देन नेक्स्ट यूनिट इज इस्लाम बर्तमान आम जीवा इस्लाम को जीवा रिलीजियस प्लुरालिज्म जो इंडिया रे अच्छी धार्मिक बहुलता ता मध्यर वन ऑफ द मेजर कंपोनेंट्स इज इस्लाम रिलीजन इस्लाम रिलीजन रो फाउंडर होचेने प्रॉफेट मोहम्मद प्रॉफेट मोहम्मद was also hello prophet muhammad before the hello advent of islam the arab society was confronted with many social problems according to the Islam religion, according to the view of Prophet Muhammad, due to the social problems suffering of the Arabian community by society, the social reformer and people of that society. Wanted wisdom because they have suffered from various social problems. Generally, they are tortured. The women are tortured by the influential peoples, kings, and other feudalistic nature individuals. For that context. The this new community was the community of Islam, which was based upon the principle of brotherhoodness created in Arabian society. And the word Islam literally means
absolute submission of submission to God's will. जेतेबेले अरबियन सोसाइटी रे सफरिंग रो मात्रा बढ़ी जाइथिला अरबियन सोसाइटी रो महिला माने व्यापक भावरे निर्यातित होथले राजा मानक द्वारा अन्यान्य संभ्रांत श्रेणी रो लोक मानक द्वारा स्लेव टाइप रो जीवन जातन कृतदासी भावरे महिला माने तंकर जीवन अतिवाहित करथले एई समय रे That was the necessity of reformation in Arabic society. गोटे संस्कार रा आवश्यकता रही चेंजेस रा आवश्यकता रहुथला जोति पाई इस्लाम धर्म रो ओरिजिनेटेड हैला अरबियन सोसाइटी रे एंड तार फाउंडर थिले प्रोफेट मोहम्मद जहाँ इस्लाम शब्द रो अर्थ कहिले आमे कहुचे ब्रदरहुड ने भातृ भाव ना सृष्टि करिवा एंड एब्सोल्यूट सबमिशन टू गॉड्स विल निज को ईश्वर निकट रे समर्पित करिवा संपूर्ण भाव रे समर्पित करिवा सो द वर्ड इस्लाम इज आल्सो डिराइव्ड फ्रॉम द रूट वर्ड व्हिच मीन्स पीस ए धर्मर अन्यतम मूल अर्थ थिला शांति ब्रदरहुडनेस पीस वाज द रूट मीनिंग ऑफ द इस्लाम दस द ट्रू मुस्लिम इस्लाम कहुथला द ट्रू मुस्लिम सबमिट टू गॉड्स विल एंड ओबेज हिज कमांडमेंट्स एंड लिव्स एट पीस विथ हिज फेलो मैन इस्लाम धर्मर मूलमंत्र थिला जे जने प्रकृत मुसलमान इस्लाम धर्मर जो माने धर्मावलंबी से मानु कह जाए मुस्लिम तेणु जने प्रकृत मुसलमान निजुकु भगवान कर इच्छा निकट रे समर्पित करिवा दरकार भगवान कर आदेश को मानिकरि चलिवा दरकार जहा द्वारा से प्रकृत शांति अनुभव करि परिवा पाई परिवा दैट वाज द बेसिक बिलीफ्स ऑफ इस्लाम सो इस्लाम धर्म रो व्हाट वाज द टेनेंट्स ऑफ इस्लाम इस्लाम धर्म रो को माने थिले टेनेंट्स इस्लाम रो मतवाद रे को मानको गुरुत्व दियाई टेनेंट्स हिसाब रे 1 मिनिट ब्रेक 1 मिनिट ब्रेक तेणु आम जो कौचे टेनेट्स ऑफ इस्लाम इस्लाम रो मूल मतवाद कौन तेणु अकॉर्डिंग टू प्रोफेट मोहम्मद इस्लाम डिमांड्स द फेथ इन गॉड द एंजल्स ऑफ गॉड ईश्वर पर विश्वास सृष्टि करिवा ईश्वरंकर परिस्ते जो माने तांकु मध्य विश्वास करिवा द बुक ऑफ गॉड ईश्वरंक उपरे रचित तांकर जनरली इस्लाम रो जो मान देवतांकु कोन कह जाए अल्लाह तेणु अल्लाहंक उपरे जहा पुस्तक अछि बेसिकली तांकर होली बुक्स होची कुरान
ख्रीस्टियन जमी बाइबल हूँ कुरान तेणु कुरान आल्लांक उपरे जहाँ रचना करछि ताकु विश्वास करिबा द फेथ ऑन द अपोस्टल्स ऑफ गॉड आल्ला ईश्वर जे शिष्य अच्छा तांकर उत्तराधिकारी अच्छा तांकु मध्ये विश्वास करिबा द डे ऑफ जजमेंट और रिसर्शन न्यायर दिन व पुनर्जन्म जहाँ कह ताधरे मध्य विश्वास करिबा एटा थिला इस्लाम मानकर इस्लाम धर्मर मत बा विश्वास थिला इस्लामिक कनसेप्ट ऑफ गॉड जो कह से कनसेप्ट विचार करिबा एवरी मुस्लिम बिलीव्स इन गॉड्स वननेस दैट ही इज वन एंड हैज नो पार्टनर दैट ही इज ओमनीपोटेंट All powerful, eternal, is every qualified with attributes of supreme greatness. तेणु मुसलमान जो ईश्वर व अल्लाहर जो धारणा दिखाई इस्लाम रे, सेटी कुहाई मुसलमान मैंने विश्वास करने दरकार जे ईश्वर व अल्लाह हूँ एक एका जे कि सर्वशक्तिमान इटर्नाल शाश्वत सर्वमहान ऑल पावरफुल सर्वशक्तिमान सर्वमहान आउ शाश्वत सर्वविद्यमान समस्त तांका प्रति बेनोवलेंट हवा दरकार हम्बल हवा दरकार समस्त तांका सहित लीन हो आनंदित हवा उचित ऑल शुड सीक एक्जल्टेशन थ्रू हिम एंड ह्यूमिलिटी इन टू ए ऑन टू हिम तेणु तांका सहित समस्ते मिसी आमे समस्ते आनंदित हवा उचित जहाद्वारा कि परमेश्वर तांका प्रति निजर जो मैंने या करिवे से मैंने दे विल गेट द ग्रेस ऑफ द गॉड बा अल्लाह से अल्लाहंकर ग्रेस बा कृपा पाइबे सो एंजल्स ऑफ गॉड रे एठी कहउछि हमें जो गॉड एंजल्स ऑफ गॉड बुक ऑफ गॉड एफ्टल्स ऑफ गॉड डे ऑफ जजमेंट बा रिसर्शन कथा कहले पुनर्जन्म कथा कहले एटी गॉड कहले ताको इस्लाम धर्म ए टाइप रो एक्सप्लेन करूछु एंजल्स ऑफ गॉड कहले एटी कुआ होछि गॉड हैज क्रिएटेड द एंजल्स एंजल्स कहले जोडा कामे कहूछे देवदूत बा परी एमानन को किए पठेई थामती ना निजे ईश्वर व अल्लाह पठाई था ऑल मुस्लिम्स मस्ट हैव अ फेथ इन देयर एक्जिस्टेंस बट दे आर नॉट टू बी वर्शिप्ड से मानों को पूजा करिवा दरकार न थाए दे आर क्रिएटेड एंड फ्री फ्रॉम कर्नल डिजायर्स से माने अल्लाह व ईश्वर द्वारा सृष्ट शारीरिक इच्छा रु मुक्त अटंती The books of God, Islam करो अल्लाह का संबंधित पवित्र बही है उचित कुरान जहाँ मुताबु कहिले तापर messengers of God, Muslims believe in the books revealed by God. They also believe in the messengers sent by God in different ages to reclaim mankind from infidelity. idolatry and superstition ईश्वरंका देवदूत ईश्वरंका पुस्तक तापर ईश्वरंका वार्ता बह जो मु कहल द मेसेंजर्स ऑफ गॉड से माने प्रति समय रे आसंदी लोकमानकर जो अंधा विश्वास अछि लोकमान पृथ्वी पृष्ठ को ईश्वर
अरे क्लास खत्म ही लगी सुन ला हेलो सुशांत कुमार दास हेलो क्लास सर लगी हेलो हेलो हाँ भाई ऑडिबल हेलो हाँ भाई ऑडिबल टू यू यस ए मझे टिके नेट प्रॉब्लम है कटि गला तो सर ओके ओके सर ए जो केनेट्स ऑफ इस्लाम कहली इस्लाम रो जो मतवाद रे जो चारि पांचटा मतवाद कथा कहउची भगत भगवान बा अल्लाह को ऊपर विश्वास करवा दरकार अल्लाह को द्वारा प्रेरित जो एंजल्स तांको ऊपर विश्वास करवा दरकार कुरान बा कुरान ऊपर विश्वास करवा दरकार तांकर उत्तराधिकारी को ऊपर विश्वास करवा दरकार और जो पुनर्जन्म ऊपर हेल एंड हेवन मुस्लिम्स आमर जमी हिंदू मानकर रही से मानकर इस्लाम रही स्वर्ग आउ नरक ता उपरे मध्ये हमको विश्वास करिबा दरकार बोली इस्लाम कहुछ। तापरे इस्लाम आउ गोटे कथा कहुछ तार मतवाद रे द ड्यूटी ऑफ मुस्लिम जणे मुसलमान रो कर्तव्य कौन हवा दरकार ना जणे मुसलमान रो कर्तव्य साधारणत प्रथमे रिसाइकल ऑफ द स्क्रिप्ट जहाँ तांकर धर्मर जो विश्वास रही धर्म ग्रंथ रही कुरान ताको आवृत्ति करने दरकार एंड दैट रिसाइटेशन एटलीस्ट प्रेयर टू गॉड बाय रिसाइटेशन 5 टाइम्स ए डे दिन को 5 थर करने दरकार को कौ समय करवा दरकार आटे डन सूर्योदय समय रे मिड डे मध्यान्ह दीपहर तापर से कहते मिड आफ्टरनून तृतीय पहर डायरेक्टली आफ्टर सनसेट सूर्यास्त ठीक परे परे तापर आन आवर एंड हाफ लेटर डेढ़ घंटा परे एक प्रकार रे दिन को 5 थर प्रेयर अल्लाह को करिबा दरकार एटा होची इस्लाम रो मत। 3 रे होची प्रेइंग द जकात और लीगल आर्म्स व्हिच इज ए फॉर्म ऑफ अ चैरिटेबल टैक्स। जकात माने होची भिक्षावृत्ति लीगली सेटा को तंग धर्म रे अछि जकात प्रदान करिबा धर्मार्थ भाव दान देवा जहाँ आम इस्लाम धर्म जो अच्छी मस्जिद अच्छी मस्जिद पाई धर्म प्रचार प्रसार पाई आम कि दान देवा पड़े भिक्षा व दान आकार देवा पड़े। 4 रे होची फास्टिंग ड्यूरिंग द मंथ ऑफ रमजान रमजान मास रे आमको संपूर्ण भाव रे उपवास करिया पड़े। 5 रे होची हज पिलग्रिमेज टू द होली कबा इन मक्का वंस इन ए लाइफ टाइम बाय दोज हु कैन अफोर्ड इट। जीवन जने मुसलमान तार जीवन काल भितर जब संभव रही पारुछी बाध्यवाधकता नाही जहाँ प्रति संभव जार फाइनेंशियल जे स्ट्रांग अच्छे कि अरेंज करके भारत सरकार पठाऊँ जो मैंने गरीब मुस्लिम अच्छा सहायता दौर आर्थिक सहायता हज करने जावाई कौटी ना मक्का आरब रे जो प्रफेट महम्मद
धार्मिक स्थल थिला सेठी के जीवा पाए सो ये जते कथा कहले ये सब गुडा कहउछि द टेनेट्स ऑफ इस्लाम इस्लाम रो मतवाद तापर हम आसीबा मेजर स्कूल ऑफ थॉट्स मूवमेंट्स एंड सेक्ट्स इस्लाम धर्म रो मुख्य संप्रदाय आंदोलन आ पंथवा मुख्य सेक्शन बा पंथ जो सब अच्छे से माने सब कौन मेजर स्कूल ऑफ इस्लामिक थॉट बा मूवमेंट रे देखिबा जेते सब इस्लाम धर्म रो अभिभाव पाई जेते सब कार्य करछन जेमदा हमर स्कूल ऑफ सोशल थॉट अछि जो थरे हमें फंक्शनलिस्ट मानु को नउचे इवोल्यूशनरी गोष्ठी की नौचे साइको एनालिसिस गोष्ठी की नौचे सेमती इस्लाम रो जो मेजर स्कूल ऑफ थॉट थिला इस्लामिक प्रचार प्रसार को लेकर विभिन्न स्कूल ऑफ थॉट थिला नीति आदर्श को नहीं से मानको भिन्न भिन्न भाग रे व्यक्त कराई छि प्रथम होचबे अबू हनीफ अबू हनीफ गोष्ठी रो संप्रदाय रो लोक तापर आउ गोटे स्कूल ऑफ थॉट थिला मलिक इवन अनास मलिक इवन अनास तापर थर्ड थिला अस सफी फोर्थ थिला मोहम्मद बिन हम्बल मोहम्मद इवन हम्बल फोर्थ रे थिला इबन ई तिमिया इबन ई तिमिया एगुडा को सब थिला स्कूल ऑफ थॉट जो माने इस्लाम रो प्रचार प्रसार पाए कुरान रो प्रचार प्रसार पाए इस्लाम धर्म रे अन्य धर्म अवलंबी को आनी दीक्षित करिया पाए दे हैव ट्राइड लॉट तेणु आम जब सेक्ट्स इन इस्लामिक सोसाइटी को आसवा संप्रदाय कौन थी जमी ख्रीटानिटी मानक दुटा थी कैथोलिसिज्म कैथोलिक एंड प्रोटेस्टेंट सेमती इस्लाम रोचे दि प्रकार सेक्ट थी गोटे हूँ सुनी आ गोटे हूँ सिया दीटा पंथ लोक संप्रदाय लोक थे सुनी मुसलमान माने साधारण सुनी जार द आर्जेंट फॉलोअर्स ऑफ द फेथ ऑफ द सुन्ना बा ट्रेडिशन सुन्ना बा ट्रेडिशन इस्लामिक लैंग्वेज रे ता कहले सुन्ना तार इंग्रजी होची ट्रेडिशन से माने जे सुन्नी मुसलमान माने साधारण परंपरा उपरे प्रगाढ़ विश्वास रखितांती बट दे डिफर फ्रॉम द सिया इन पॉइंट्स रादर देन बिलीव इन ट्रेडिशन से माने सियांग तारो भिन्न अटंती केवल परंपरार विश्वास करूवा हेतु दे मेड द पोजिशन अफ द खलीफा ए मैटर फॉर सिलेक्शन और चॉइस बाय द सिलेक्टेड पीपुल अफ द कम्युनिटी से खलीफा को निर्वाचन निजे समुदाय बच्चा बच्चा लोक निर्वाचन कर खलीफा कहले से भावती दे आसर दैट Muhammad ever intended that a khalifa should succeed him in any other way. Then Muhammad bhabutile khalifa kahile tankara dharma pracharak manu kaje khalifa. Then Muhammad sabule bhabutile mo pare khalifa mane hi mor Islam dharma ku agei lebe. Eita auchi sunni manankara bhavana sunni sampradaya ro ei chetana ku neikri आगे जाए सिया मैंने कौन करेंगे दिस इज अनदर सेक्ट ऑफ मुस्लिम हु ओनली डिफर फ्रॉम द सुन्नी इन टर्म्स ऑफ हेरिडिटरी राइट ऑफ डिसेंडेंट्स ऑफ मोहम्मद टू बी ओनली लेजिटिमेट खलीफा ये सुन्नी मैंने जो कहते मोहम्मद का एकमात्र आईनी सम्मत प्रचारक हूँ खलीफा मैंने आपको से मैंने विरोध करते सुन्नी माने जो कहते देयर आर ओनली थ्री खलीफाज
दे आर नोन एज अबू बकर उमर उस्मान आपको से माने ताको सिया माने से ए कांसेप्ट को विरोध कर दे दे एम्फसाइज दैट द राइट ऑफ अली फ्रॉम द फैक्ट ऑफ हिज नियरनेस ऑफ रिलेशनशिप ही बीइंग नॉट ओनली द प्रॉफेट्स कजिन बट द हस्बैंड ऑफ अ फातिमा द ओनली सर्वाइविंग डॉटर ऑफ अ प्रॉफेट मोहम्मद तेणु एम सिया मैंने विश्वास करती ओनली हूँ एकमात्र उत्तराधिकारी तार ना प्रफेक्ट मोहम्मद कर कहीं ओनली सपक्ष जुक्ति थी ये हूँ प्रफेक्ट कर कजिन ही being not only the prophet's cousin but also the husband of Fatima the only surviving daughter of the prophet Muhammad she was the prophet Muhammad kara jiya wali jaha ko kwal kala Fatima tankara husband chile only then only is the only khalifa the survivor of the prophet Muhammad eta thila shia sampraday ro bishwas joti pai islam धर्म दुईटा सेक्शन में डिवाइड हो जाता गोटे हूँ सुन्नी आ गोटे हूँ सिया तेणु मुसलमान जो सोशल इंस्टीट्यूशन कथा जब कह सामाजिक संगठन कथा कह दे हैव द स्ट्रॉन्ग बिलीफ एंड फेथ अपॉन थ्री मेजर सोशल इंस्टीट्यूशन गोटे हूँ फैमिली गोटे मैरिज एंड डाइवोर्स आ गए इंस्टीट्यूशन गवर्निंग इनहेरिटेंस उत्तराधिकार परिवार को समाने भल भाव परिवार कथार परिचालित हूँ कमी गोटे भल परिवार गठन परिवार रे समस्त सदस्य परस्पर को मानिक चलिए एवरी फैमिली मेंबर बिलीव इन ए यूनिवर्सल ब्रदरहुड आइडियाज एंड आइडियोलॉजी ये आदर्श रे हमें भाई भाई एक समस्त चलिया परिवार रे ये सब कथा को से माने विश्वास करती कौन मैंने इस्लाम धर्म अवलंबे बा मुस्लिम मान ऑब्जेक्टिव्स एंड फंक्शंस ऑफ द फैमिली रे से माने इंपोर्टेंस दिखे सोशियो कल्चरल एक्टिविटीज ऑफ द फैमिली परिवार रे सब वाले सामाजिक और सांस्कृतिक कार्यक्रम को ठीक से पालन करवा दरकार आगे मेन फंक्शनल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द फैमिली आज डिस्क्राइब्ड इन कुरान एंड शरिया आज फॉलोज कुरान में जहाँ वर्णना कराई इस्लामिक परिवार लो मुख्य उद्देश्य व कार्य कौन हवा दरकार से कहते प्रिजर्वेशन एंड कंटिन्यूएशन ऑफ ह्यूमन रेस परिवार प्रथम कार्य व कर्तव्य हवा दरकार प्रिजर्वेशन एंड कंटिन्यूएशन ऑफ ह्यूमन रेस तार ओडिया अर्थ होती मानव जातिर संरक्षण और तार जो धारावाहिकता को बजाय रखा दैट मीन्स ए फैमिली शुड प्रोड्यूस द चिल्ड्रेन फॉर द सर्वाइवल ऑफ द जेनरेशन परिवार रे जब हमें सुसंतान जन्म करवा पिला जन्म न करवा ताले परिवार रो उत्तराधिकारी के रहियो सेति पई परिवार रो उत्तराधिकारी पाई इस्लामिक समाज को आगे नेवा पाई पिला जन्म संतान संपत्ति जन्म करवा दरकार परिवार रो प्रथम कार्य होसी सेटा प्रोटेक्शन ऑफ मोरल परिवार रो जो माने संतान जन्म हेले किमा जो माने सदस्य अछि सेमानको भल बाटर नवा दरकार साइको इमोशनल स्टेबिलिटी लव एंड काइंडनेस परिवार अनदर कार्य मुख्य कार्य हूँ लोक मानक मध्यरे परिवार सदस्य मानक भितरे प्रेम आउ सहृदयतार बार्ता सृष्टि करवा दरकार लव एंड काइंडनेस देन सोशलाइजेशन एंड वैल्यू ओरिएंटेशन सामाजिकरण आ सामाजिक मूल्यबोध को विचार को नहीं कार्य करवा दरकार
then social and economic activity by economic security परिवार भीतर जो माने भिन्नक्षम अछंदी जो माने वृद्ध लोक अछंदी जो माने विडो बा डिवोर्सी अछंदी से मानको सोशियो इकोनॉमिक सिक्योरिटी दवा दरकार निरापत्ता दवा दरकार दैट इज अबाउट द सोशल इंस्टीट्यूशन लाइक फैमिली नेक्स्ट इंपोर्टेंट सोशल इंस्टीट्यूशन होचे मुसलमान का मैरिज एंड डाइवोर्स तांकर दुई प्रकार रो मैरिज अछि गोटे होचे जहाँ को समान कहते निका बह आउटा हूँ मुता बह तार विभिन्न प्रकार रूप अच्छी पॉलीजिनी आ गोटे हूँ बैनिंग अफ पॉलीएंड्री मैरेज रीटा को सेने गोटे पॉलीजिन से विश्वास करती आ गोटे हूँ बैनिंग अफ पॉलीएंड्री पॉलीजिनी कहले आम कौचे ओडिया कह पॉलीजिनी कहले बहु विवाह पॉलीगामी पॉलीगामी एंड पॉलीएंड्री पॉलीगामी कहले बहु विवाह इस्लाम धर्म अनुसार जड़े पुरुष लोक अति मैक्सिमम चारिटा स्त्री को विवाह करि पारिबे दे आर अलाउड फॉर मैरी अप मोर देन वन अप टू फोर जहाँ इस्लाम कौच सो पॉलीगामी इज ए टाइप ऑफ मैरिज एंड बैनिंग पॉलीएंड्री तार कंट्राडिक्शन रे तार अपोजिट रे होची पॉलीएंड्री पॉलीएंड्री होची बहुपत्नी आदरे पॉलीगामी होची बहुपत्नी विवाह अधिक स्त्री को विवाह करि परे एटी बहुपत्नी विवाह को निषेध कराई छी इस्लाम रे गोटे पुरुष चारिटा स्त्री को विवाह करि एक कालन रखि परिबो आ दैट को समस्त को समान अधिकार समान भाव रे पचारिबो किंतु जने नारी एक रु अधिक विवाह करि परिबो नाही बहुपत्नी विवाह को निषेध कराई छी इस्लाम रे डिवोर्स मुसलमान डिवोर्स तो तुम जान तलाक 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 कहले जेहेतु मैरेज हूँ गोटे सोशल कंट्राक्ट तेणु मुसलमान भितर डिवोर्स छाड़पत्र व्यवस्था रही हिंदू मान भर रही छाड़पत्र सहज कारण हिंदू मैरेज इज ए सैक्रामेंट मुसलमान मैरेज बा इस्लामिक मैरेज इज ए सोशल कंट्राक्ट तर गोटे सामाजिक चुक्ति तेणु बहुत बंधन रू हिंदू मैंने मुक्ति पाया भारी कष्ट जैसे हिंदू महिला व पुरुष परस्पर को छाड़पत्र दवा बहुत काठिकर पाठ विभिन्न ग्राउंड्स ऑफ डाइवोर्स अच्छी डिफरेंट ग्राउंड्स ऑफ डाइवोर्स फॉर हिंदूज रही इस्लाम से कठिन ना अति सरल ग्राउंड्स ऑफ डाइवोर्स पुरुष मैंने चाहिए दे पारे महिला मैंने पुरुष व स्वामी को डिवोर्स करेंगे सुप्रीम कोर्ट जो डायरेक्शन देला जहा द्वारा कि जड़े इस्लाम तलाक तलाक तीन थर कहीदे कि अन्न जो सरल उपाय रही से अनुसार जड़े तार पत्नी को डिवोर्स दे पार ना सुप्रीम कोर्ट किसी नियम धार्य कर जो नियम को मानिकी जमी हिंदू मान ग्राउंड्स ऑफ डिवोर्स रही मुसलमान किसी ग्राउंड्स ऑफ डिवोर्स स्थिर कराई फॉलो कले से डिवोर्स दे पारे अदरवाइज से माने खाली तलाक तलाक तीन थर कहीदे गोटे पति तार पत्नी को छाड़पत्र दे पार ना तो लाइफ वाइज इनहेरिटेंस रही उत्तराधिकारी सत्व जो रही उत्तराधिकारी सत्व आमर जमी मित्राक्षर आयाव आईन रही इनहेरिटेंस से कुरान रही उत्तराधिकारी सत्वे दायद हो पारे इस्लाम रो अकॉर्डिंग टू द कुरान द फर्स्ट ग्रुप ऑफ हेयर्स ऑफ दोज रिलेटिव्स हु आर वेरी क्लोज टू द डिसीज
और स्पेसिफिक शेयर इज अलॉटेड टू देम बाय कुरान ओ मानको दायद हिसाब से जड़े यदि पर मुखिया कर्ता मरी जाऊँगी तापर को मैंने दायद हिसाब से देह प्राप्य पाइपर उत्तराधिकारी सत्वर कुरान अनुसार नीति नियम अनुसार उत्तराधिकारी सत्व से मानक जीव तार गोटे क्लासिफिकेशन से प्रथम भाग कुरान अनुसार जीव वैवाहिक संपर्क उत्तराधिकारी हेयर्स ऑफ अफिनिटी सेकेंड जीव हजबैंड थर्ड होची वाइफ फोर्थ होची ब्लड रिलेटिव्स रक्त संपर्कीय फिफ्थ होची ट्रू ग्रैंडफादर प्रकृत जेजेबापा सिक्स्थ होची सन्स डॉटर पुत्रर कन्या सेवेन्थ होची सिस्टर एइथ होची सगोत्र भौणी कंसाइन सिस्टर नेक्स्ट होची सहोदर भाई अट्राइन ब्रदर नेक्स्ट होची अट्राइन सिस्टर सहोदर भौणी नेक्स्ट वन इज शेयर ऑफ ब्लड रिलेशंस रक्त संपर्कीय मानक भाग मिल पार तापर से कहते शेयर बाय अफिनिटी द हजबैंड शेयर इज वन हाफ ऑफ द प्रॉपर्टी ऑफ द डिसीज्ड वाइफ इन केस ऑफ चिल्ड्रेन इट इज वन फोर्थ मृत स्त्री संपत्ति में स्वामी अधा भाग जदि संतान अच्छी संतान मान क्षेत्र में चार भाग एक भाग सो ऑल दिस आर द प्रिंसिपल ऑफ कुरान रिगार्डिंग द इंस्टीट्यूशंस गवर्निंग इनहेरिटेंस ऑफ इस्लामिक प्रॉपर्टी ऑल दिस व्हाट वी हैव डिस्कस रिगार्डिंग द इस्लाम रिलीजन देन सिख सिखिजम सिखिजम बाबत आम समस्त जानचे सिख धर्मर उत्पत्ति भारत ही है और तार फाउंडर थिले गुरु नानक सिख धर्म मत अनुसार सिखिजम वाज बर्न एट ए टाइम व्हेन देयर वाज ए ग्रोइंग कॉन्फ्लिक्ट अमंग्स द टू डोमिनेटिंग रिलीजियस ट्रेडिशन ऑफ हिंदुइज्म एंड इस्लाम इन इंडिया गुरु नानक द फाउंडर ऑफ सिख फेथ इज जनरली डिपिक्टेड एज ए रिकंसिलियर ऑफ द टू कॉन्फ्लिक्टिंग ट्रेडिशंस While early chronicles of Sikhs have generally described this faith as the offshoot of the Bhakti movement, some modern Western scholars tend to describe this as a part of Indian some tradition. Then we have Sikh dharma ra janmala abo visare, yadi ame samyaka suchana dekhiba, tahale Sikh dharma सेतिकी बेले जन्म लाभ कला जेते बेले भारत रे हिंदू धर्म और इस्लाम भितरे संघर्ष रो सूत्रपात हेतला ता सिख धर्म रो प्रतिष्ठाता थिले गुरु नानक जे कि ए दुईटी संघर्ष रो तो पारंपरिक धर्म को चैलेंज देकरी नुआ एक धर्म रो सृष्टि करिया पई प्रयास करथिले सिख माने विश्वास करंदे ए जो भारतीय संत परंपरा जो थिला तार प्रभाव रे मध्य सिख धर्म किछि मात्रा रे प्रभावित हेकरि तार एक्सपेंशन बा डेवलपमेंट हेतला गुरु नानक जो आंदोलन करथिले सिख धर्म रो प्रचार और प्रसार पाई जार रेलेवेंस जे भारतीय जो धार्मिक विविधता व बहुलता कथा कहते रिलीजियस प्लुरालीजम इन इंडिया कथा कहते आज आम विचार को नहीं पार्छे कारण द वर्ड सिख कहले
प्रकृत अर्थ रे व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द 60 दिन एंड हाउ इट इज ओरिजिनेटेड फ्रॉम व्हिच वर्ड द सिख शब्द रे एटा आसी छी द वर्ड सिख इज डिराइव्ड फ्रॉम द संस्कृत वर्ड शिष्य मीनिंग डिसिपल बाय लर्नर संस्कृत शब्द शिष्य रु सिख शब्दटा उत्पन्न हेचले सिखिजिन माने ग्रहण करथांत जार अर्थ होची शिष्य बा डिसिपल बा लर्नर शिक्षार्थी बा विद्यार्थी ओ दो जो फॉलोअर गुरु नानक द फाउंडर केम टू बी नोन एज द सिख जो माने गुरु नानक को फॉलो करले से माने हले शिष्य आ से माने को सिख रूप रे परिचित करायो तेणु सिख शब्द अर्थ जान लो दैट इज कमिंग फ्रॉम द संस्कृत रूट शिष्य जहाँ अर्थ हूँ डिसिपल बा लर्नर विद्यार्थी बा शिष्य तेणु गुरु नानक को जो मैंने शिष्य गुरु नानक जो मैंने फॉलोअर्स मैंने थे दोज वर द डिसिपल्स एंड फॉलोअर्स ऑफ द गुरु नानक से शिष्य बोली कहा था तेणु शिष्य हेतु से सिख रख्या दिगला सो Sikhism always emphasizes the way of life upon practicing moral and spiritual values. And these values are mainly related with honesty, sharing and doing away with the distinction of high and low and poor. Then Sikhism ra mula mantra hoti emane moral and spiritual value upare emphasis denti. They don't have created any type of a distinction between poor and rich, high and low, and they have believed in the honesty natures of the human beings. Sadhana to semane kichi bhedabhav re vishwas karanti ni naitikata adhyatmikata mulyabodha upare drudhabhare sikhijin mane vishwas karanti ta sahita से माने ऑनेस्टी ऊपर सत्यनिष्ठ अटंती तेणु गुरु नानक कर जो सिखिज्म जो कंसेप्ट थिला तार मुख्य टीचिंग नानक कर जो थिला मेसेज थिला तादरे सिखिज्म को आगे नवा पाई फॉर द डेवलपमेंट एंड एक्सपेंशन ऑफ सिखिज्म इन इंडिया and outside the India also some extent possible hai chala aur ye jo mula mantra ba sikhism ra dharana thila ta jare pratham hame jodi dekhiba creation of a new society sikhism ba guru nanak tara development of sikhism re beshi gurutva dial chala jo concept pura ko तादर प्रथम था क्रिएशन ऑफ ए न्यू सोसाइटी मीन्स ए ट्रांसफॉर्मिंग सोसाइटी चेंजिंग सोसाइटी जो आगुरी जो अंधविश्वास प्रणीत समाज थिला भारत रे हिंदू माने जो धर्मावलंबी धर्म विश्वास थिला जहाँ मैक्सिमम रिलीजियस राइट्स एंड रिचुअल्स मैजिकल इन नेचर ब्लाइंड बिलीफ सुपरस्टिशन उपरे पर्यवेक्षित थिला इस्लाम मानकर ता भर कास्ट रिजिम सोसाइटी थिला रेस उपरे गोत्र उपरे अधिक प्राधान्य दिया ताकू दूरे गोटे चेंजिंग सोसाइटी रिफॉर्मेटिव सोसाइटी क्रिएट करने सिखिज्म विकास घटला सिखिज्म को किसी मात्रा अन्न्य धर्मावलंबी मैंने ग्रहण कले What was the rites and rituals of Sikh religion? What was their worshipping patterns? Sikh dharma ro kon sabu dharmika puja paddhati riti niti roithila. Sikh mane sadharanto Hindu manakara jo practice roichi
आइडल वर्शिप ताकू से माने अपोज करथिले द सिख गुरु एडवोकेटेड द वर्शिप ऑफ अकाल टाइमलेस गॉड द सिख टेंपल व्हिच वाज कॉल्ड गुरुद्वार इज नॉट अ मियर प्लेस ऑफ वर्शिप बट आल्सो सर्व एज अ शेल्टर फॉर द शेल्टरलेस iron fort for the destitute, refuge for the helpless, where all the visitors, irrespective of their religious affiliations, are served free food, given shelter and protection. Sikh dharma ra vishwas raithila je ame kaha ko puja kariba darkar jo ha jo ki puja karuthile jo uta puja gruha thila से जहाँ को पूजा करूला अकाल टाइमलेस गॉड सिख टेम्पल को आम कहते गुरुद्वार जो केवल पूजा पद्धति रिलीजियस राइट्स एंड रिचुअल्स नाला दैट वाज अ प्लेस ऑफ शेल्टर फॉर द शेल्टरलेस जो मानकर गृह नाला से रहीबार सुविधा कराऊला जो मानकर खाइबार नाला से खावाक दिखाला दोज वर द डेस्टिट्यूट जो मानकर निराश्रय लोक थिले सेमानको विभिन्न प्रकार आश्रय सुविधा दिहाउथला फ्री फूड दिहाउथला जहाँको तांगर कुआंती लंगर लंगर सबोले प्राय गुरुद्वार रे करा जाय दैट वाज द प्लेस ऑफ वर्शिप द गुरुद्वार जोते ए सब एक्टिविटीज रहिथिला अन्यन्य धार्मिक रीतिनीति सहित इन द सेंटर ऑफ गुरुद्वार गुरु ग्रंथ द होली बुक इज इंस्टॉल्ड ऑन ए हाई पेडेस्टल किसी उच्च जगह रे गुरुद्वार रे मेन जगह रे उच्च गोटे आसन करी जो होली बुक अच्छी सिक्खी दिन मान कर जहाँ कह जाए गुरु ग्रंथ साहेब ताकि पूजा करा जाए एंड सिंस कंप्लीट इक्वालिटी इज प्रिचर्ड एंड प्रैक्टिसाइज देयर इज नो स्पेशल प्लेस मार्क फॉर इंपोर्टेंट पर्सन इन द गुरुद्वार तेणु गुरुद्वार रे कौनसी लोक को प्राधान्य दि जाए ना उच्च नीचर भेदभाव से जाति धर्म वर्ण श्रेणी किए धनी किए गरीब ये सब कि कौ जाति धर्म से सबू ना समस्त को इक्वाली ट्रीट करा जाए दैट इज द इम्पोर्टेंट रोल ऑफ गुरुद्वार व्हिच इज नोन एज द वर्शिपिंग प्लेस ऑफ द सिख सो लाइफ साइकिल रिचुअल्स कौन थी सिखिजिम मानक जीवन चक्र जो रीतनीति से मानकर कौन थी ना लाइफ साइकिल रिचुअल्स आम जमी हिंदू मानकर जमती रही जन्म मृत्यु पर्यंत विभिन्न स्टेजेस ऑफ आवर सोशल लाइफ वी आर ऑब्जर्विंग डिफरेंट फंक्शंस एंड फेस्टिवल सिक्स मान से करते दे आर सेवरल रिचुअल्स इन द सोशल लाइफ फर्स्ट वन इज चाइल्ड बर्थ संतान जन्म गोटे पिला जन्म हेले जेमते आमर सब धार्मिक रीतनीति अनुसार तार सठी पूजा करा जाए एकोशिया करा जाए नामकरण करा जाए गुरु सेमती तांकर मध्य सिमिलर टाइप ऑफ किछ रिचुअल्स रही जहाँ को कहा जाए चाइल्ड बर्थ रिचुअल्स से टाइप सेरेमनी ऑफ चाइल्ड नेमिंग संतान नामकरण ताकि किसी रिचुअल्स रही नामकरण केमती करा जीवो को प्रक्रिया करा जीवो जे नामकरण कला बेले शेर सिंह उपाधि सहित दीक्षित करा जाए था खंडा छुआ जाए ये सब रीतनीति रही मैरेज रिचुअल्स आमर जमती हिंदू मान रही धार्मिक रीतनीति रही बहुत सिखिजिन मान से टाइप विभिन्न रिचुअल्स रही मैरेज रिचुअल्स ता सहित अनदर रिलीजियस रिचुअल्स रोचे बैप्टिज्म दीक्षित करने धर्म जो मैंने दीक्षित हे केमी करा जाए फ्रॉम गुरु नानक टू द नाइन्थ गुरु तेग बहादुर सिख मानक जानते दशम गुरु रही जेतर समुदाय सिख धर्म धर्म दस जन गुरु
ନାମକୁ ଶିଖ ଧର୍ମାବଲମ୍ବୀ ମାନେ ଗୁରୁ ହିସାବରେ ଗ୍ରହଣ କରିଥାନ୍ତି। ଲାଷ୍ଟ ଗୁରୁ ହେଉଛନ୍ତି ଶିଖ ଧର୍ମର ଯିଏ ଥିଲେ ତାଙ୍କୁ ବେଶୀ ତାଙ୍କର ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର ଗୁରୁ ଗୋବିନ୍ଦ ସିଂ ଲାଷ୍ଟ ଗୁରୁ 10th ଗୁରୁ ଯିଏ ଥିଲେ ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ନୀତି ଆଦର୍ଶ ଥିଲା ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ନୈତିକ ମୂଲ୍ୟବୋଧ ଥିଲା ତାଙ୍କ ଫଲୋୱର୍ସ ମାନେ ହେଉଛନ୍ତି ବେଶୀ ବିକଜ ହି ୱାଜ ଦ ଲାଷ୍ଟ ଗୁରୁ 10th ଗୁରୁ ଅଫ୍ ଦ ଶିଖ ରିଲିଜିଅନ। ତେଣୁ ଯେତେବେଳେ ଶିଖ ଧର୍ମର ଦୀକ୍ଷା ନିଆଯାଏ ଯେମିତି ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଧର୍ମର ଦୀକ୍ଷା ଦିଆଯାଏ କନଭର୍ସନ ସେରିମନି ହୁଏ ସେମିତି ଶିଖ ମାନେ ଯେତେବେଳେ ଦୀକ୍ଷିତ ହୁଅନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ କିଛି ରିଚୁଆଲ୍ସକୁ ଫଲୋ କରିବାକୁ ପଡ଼େ। ହ୍ୱାଟ ଆର୍ ଦିଜ୍ ରିଚୁଆଲ୍ସ? ଦ ଫାଷ୍ଟ ୱାନ୍ ଇଜ୍ କେଶଜ ଅନ୍ 7 ହେୟାର କଟା ଯାଇନଥିବା ବାଳ। ଶିଖ ମାନେ ଶରୀରର କୌଣସି ଭାଗରେ ବାଳ କାଟିବା ବା ଦାଢ଼ିକୁ ସେଭ୍ ହେବାକୁ ପଡ଼ିବ ନାହିଁ। ହାର୍ଡ଼ରେ ତାଙ୍କୁ କୁହାଯାଏ ପାଳନ କରିବା ପାଇଁ କ'ଣ ନା କଡ଼ା ରିଷ୍ଟ ବ୍ୟାଣ୍ଡ ବା ଆଇରନ୍ ବ୍ୟାଙ୍ଗଲ। ପ୍ରତ୍ୟେକ ଶିଖ ଯେତେବେଳେ ଦୀକ୍ଷିତ ହେବେ ସେମାନେ ଗୋଟେ ଆଇରନ୍ର ଗୋଟେ କଢ଼ାଟେ ହାତରେ ପକେଇବେ। ତାଙ୍କର ଶିଖିଜିମ୍ର ଯେଉଁ ବ୍ୟାପ୍ଟିଜିମ୍ ସିରିମନି ବା ରିଚୁଆଲ୍ସ ଅଛି ସେଇ ନିୟମ ମୁତାବକ। ତାପରେ ହେଉଛି କ୍ରିପଣ ସୋର୍ ଖଣ୍ଡା, ତାକୁ ସେ ଧାରଣ କରିବେ ଯେଉଁଥିରେ ତାଙ୍କୁ କୁହାଯାଏ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଲିଟରାଲି ମିନ୍ସ ଦ୍ୟାଟ୍ ପ୍ଲିଜ୍ ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ ମି ୱିଥ୍ ଦ ସୋର୍। ଏଇ ଖଣ୍ଡା ମାଧ୍ୟମରେ ମୁଁ ମୋ ନିଜକୁ ରକ୍ଷା କରିପାରିବି ବୋଲି ସେମାନେ ଅନୁଭବ କରନ୍ତି ବା ବିଶ୍ୱାସ କରନ୍ତି। ତାପରେ ଆସୁଛି କଙ୍ଗା ପାନିଆ। ଶିଖ ମାନଙ୍କର ଯେହେତୁ ଲମ୍ବା ଚୁଟି ଥାଏ ଟୁ କିପ୍ ଦ ଲଙ୍ଗ ହେୟାର ନିଟ୍ ଆଣ୍ଡ ଷ୍ଟେଡି ଶିଖ୍ସ ଆର୍ ଏନ୍ଜୟ ଟୁ କିପ୍ କଙ୍ଗା ଅଲୱେଜ୍ ଇନ୍ ଦେୟାର ହେୟାର ନଟ୍। ସବୁବେଳେ ସେ ମାନେ ଗୋଟେ ପାନିଆ ତାଙ୍କର ପଗଡ଼ି ଭିତରେ ରଖିଥିବେ। ତାପରେ ଲାଷ୍ଟ ହେଉଛି କଚ୍ଛା। ଶିଖ ମାନେ ସବୁବେଳେ କଚ୍ଛା ମାରିକିରି ବସ୍ତ୍ର ପିନ୍ଧନ୍ତି ନା କାହିଁକି ନା ସେମାନେ ଜେନେରାଲି ଦେହର ୱାରିୟର ଇନ୍ ନେଚର ସେମାନେ ବିଶ୍ୱାସ କରନ୍ତି ନିଜକୁ ନିଜେ ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ କରିବା ଦରକାର। ମୋତେ ନିଜକୁ ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ କରିବାକୁ ହେଲେ ମୁଁ ସେଇ ଟାଇପ୍ର ନିଜ ଭିତରେ ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ୍ ନେଇଥିବା ଦରକାର। ସୋ ଶିଖ ମାନଙ୍କର ଏଇ ଯେଉଁ ବିଶ୍ୱାସ ଥିଲା ଦ୍ୟାଟ୍ ୱାଜ୍ ନୋନ୍ ଆଜ୍ ଦ ରିଚୁଆଲ୍ସ ଅଫ୍ ବ୍ୟାପ୍ଟିଜିମ୍। ଦୀକ୍ଷିତ ହେବାର ନୂଆ ଧର୍ମର ଲୋକଙ୍କୁ ଆଣି ଦୀକ୍ଷିତ କଲେ ଶିଖିଜିମ୍ରେ କିମ୍ବା ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ଧର୍ମାବଲମ୍ବୀ ମାନେ ଅଛନ୍ତି ଯେତେବେଳେ ସେ ଧର୍ମରେ ଦୀକ୍ଷିତ ହୁଅନ୍ତି ଆକୁ ହିଁ ଗ୍ରହଣ କରିବାକୁ ପଡ଼େ ଏଇ ରିଚୁଆଲ୍ସ ବା ପଦ୍ଧତି ଗୁଡ଼ାକ। ତାପରେ ଶିଖିଜିମ୍ରେ ମୁଭମେଣ୍ଟସ୍ ଅଫ୍ ସୋସିଓ ରିଲିଜିୟସ୍ ରିଫର୍ମ କ'ଣ ତାଙ୍କର ସାମାଜିକ ଆଉ ଧାର୍ମିକ ସଂସ୍କାର ଘଟିଥିଲା। ଦେର୍ ଆର୍ ଦେ ହାଭ୍ ବିନ୍ ସେଭେରାଲ ରିଲିଜିୟସ୍ ରିଫର୍ମ ମୁଭମେଣ୍ଟ ଏମଙ୍ଗ ଦ ଶିଖ ଟୁ ଇରାଡିକେଟ୍ ଦ ସୋସିଆଲ ଇଭିଲ୍ସ। ସମାଜର ଖରାପ ଜିନିଷକୁ ଦୂରୀଭୂତ କରିବା ପାଇଁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାରର ରିଫର୍ମ ମୁଭମେଣ୍ଟ ଶିଖିଜିମ୍ ଭିତରେ ହେଇଥିଲା। ସୋ ଡିଫରେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ୍ସ ଅଫ୍ ଦ ଶିଖିଜିମ୍ ହାଭ୍ କ୍ରିଏଟେଡ୍ ଡିଫରେଣ୍ଟ ମୁଭମେଣ୍ଟ ଫର୍ ଦ ଇରାଡିକେସନ୍ ଅଫ୍ ଦ ସୋସିଆଲ ଇଭିଲ୍ସ ଇନ୍ ଦ ସୋସାଇଟି ଇନ୍ ଦ ନେମ୍ ଅଫ୍ ଦ ନିରଙ୍କାରୀ ମୁଭମେଣ୍ଟ। ପ୍ରଥମେ ଯେଉଁ ମୁଭମେଣ୍ଟ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଥିଲା ଶିଖିଜିମ୍ ଭିତରେ ଫର୍ ଦ ସୋସିଆଲ ରିଫର୍ମେସନ୍ ଆଣ୍ଡ ଚେଞ୍ଜ ଇନ୍ ଦ ସୋସାଇଟି ଦ୍ୟାଟ୍ ୱାଜ୍ ନୋନ୍ ଆଜ୍ ଏ ନିରଙ୍କାରୀ ମୁଭମେଣ୍ଟ। ଏଇଟା ସାଧାରଣତଃ ମହାରାଜା ରଣଜିତ ସିଂଙ୍କ ଶାସନ କାଳ ଭିତରେ ପଞ୍ଜାବର ନିରଙ୍କାରୀ ମୁଭମେଣ୍ଟ କିଛି ଶିଖ ସମ୍ପ୍ରଦାୟର ଲୋକମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଥିଲା। ଦ୍ୟାଟ୍ ୱାଜ୍ ଏଗେନ୍ଷ୍ଟ ଦ ଆଇଡୋଲେଟ୍ରି ୱାର୍ସିପ୍ ଅଫ୍ ଗ୍ରେଟ୍ ଟମ୍ ଟ୍ରିଜ୍ ବିଲିଭ୍ ଇନ୍ ଅଦର କମ୍ପ୍ଲିକେଟେଡ୍ ବ୍ରାହ୍ମିକାଲ ରାଇଟ୍ସ ଆଣ୍ଡ ସିରିମୋନିଜ୍। ଏହାକୁ ସେମାନେ ବିରୋଧ କରୁଥିଲେ, ମୂର୍ତ୍ତି ପୂଜାକୁ ବିରୋଧ କରୁଥିଲେ, ବ୍ରାହ୍ମଣଙ୍କର ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଯେଉଁ ଧାର୍ମିକ
अंधविश्वास कला ताकू से माने चैलेंज कर थिले वर्शिप ऑफ ग्रेवाट जो अमरजन थिला स्मशान रे लोक मरी गले तार गोटे से चौरा तैयार करी पूजा करिवा ताकू मध्ये से विरोध करथिले ए सब धर्म अंधविश्वास को विरोध करी प्रथम मूवमेंट जो क्रिएट हेतला सिक्किम मिसर रिफॉर्मेशन मूवमेंट दैट वाज नोन एज निरंकार मूवमेंट and that was happened at the time of the period of Maharaja Ranjit Singh's rule in Punjab. Next asala, Namadhari movement. Among the Sikhism, another movement was Namadhari movement, taku Olga Nair Madhya taku was a Kukka movement. That was started by Bhagat Jawaharlal and Baba Balak Singh. They are the two important religious leaders. They have started the movement in the name of the Namadhari movement. Semane moral code and conduct of Prabhasi Gurutva Dautale. And they have also started their fighting against the social evils, the caste system, infanticide, early marriage, better of a daughter in marriage. ए जो सब घूर्ण प्रथा थिला, बाल्य विवाह थिला, तमरा जाति प्रथा थिला, आपको विरोध करी करी, सेतेबेले ए मूवमेंट नामधारी मूवमेंट क्रिएट हेतला और तार लीडर्स थिले बाबा राम सिंह, बाबा बलक सिंह, भगवत जहरमल. After the next movement, last movement of the Sikhism, that was known as Akali. Akali movement, where Ajika Dinara me kouche, Akali mane jo Swarna Mandira ko jaburi ke dhartile, jo utipai se mane tankaro udeshya thila, samaj re gote, revolutionary changes, Sikh community bhitare aniya pai, au Sikh ko gote nutana rashtra ro, Sikhruti dewa pai. Generally, they are semi paramilitary volunteers are the members of this movement. Shiromani Akali Dal is a major political party in Punjab, which is followed by the Akali movement. Among the Sikhism, हमारे वर्तमान जो पंजाब रे जो major political party गुटे अच्छी अकाली शिरोमणि अकाली दल से शिरोमणि अकाली दल और उसी अकाली movement रा followers से मने. So all these are three movements of Sikhism for social transformation and changes in the society at that time. So now we will end today's session, and the next session we will start tomorrow at 5 p.m. Thank you to all the participants. Thank you. Thank you, sir. Tomorrow at 5 p.m. Okay, sir. Okay, good night. Thank you.